पहला अरुणाचली का भी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी की राज्य सचिव मंडल की सदस्य कॉमरेड डॉक्टर ताप्ती मुखोपाध्याय पेश कर रही, वो बंगाली का रविन्द्रनाथ टैगोर का गीत गाएंगी, गीत आपके सामने पढ़ेगी और साथ साथ आपको हिंदी में भी उसका अर्थ जो है वो समझाएंगे। कॉमरेड डॉक्टर ताप्ती मुखोपाध्याय। बट उसके साथ साथ में दूसरा एक कविता अपना एक स्टूडेंट
गुड़िया कॉलेज का जिंदगी रात का साक्षी, वो अपना एसएनडीटी कॉलेज का एक टीचर हिंदी का एक कविता लिखा है, कभी महेंद्र सिंह के लिए लिखा है, जो कभी महेंद्र सिंह को मिला नहीं है लेकिन महेंद्र सिंह को जानकर लिखा, उनके काम काज उनको सब भावना के साथ एक कविता लिख के हमने उनको दिया है साक्षी को, तो थर्ड ईयर का स्टूडेंट है अपने साथ, वो कविता हिंदी में आपके सामने दिखेगा, जो कविता किधर कोई पढ़ा नहीं है लेकिन कॉम्रेड सिंह के लिए है, आप लोग ऐसे कविता साक्षी के मुख से सुन लीजिए। सदस्यों ने अपने आदरांजलि के संदेश भेजे,
उनकी चित्र फिल्म यहाँ उपलब्ध है, तो मैं कमल प्रसाद से अनुरोध करता हूँ कि वो चित्र फिल्म का कार्यक्रम जो 10 से 12 मिनट का है वो तुरंत चालू करें। कमल प्रसाद decades of his life to the Communist Party and the working class movement. When we think of our party and the working class movement in Mumbai, we used to always think of Comrade Mahinder Singh, because it was in Mumbai city that Comrade Mahinder Singh began his life as a trade unionist and then a communist. Having been trained as an engineer, he worked in a factory, but then organized the workers there and very soon decided later to become a full-time worker of the party and the trade union movement. Mumbai, as we all know, is the cradle of the working class movement in India, and Comrade Mahinder Singh was reared in the finest traditions of that working class movement. As the secretary of Mumbai State District Committee for 2 decades, we have seen how he worked to build the party and to develop the class and mass organizations. We can never forget the fact that it is the deep ideological commitment of Mahinder Singh to Marxism which enabled him to become not only a whole movement. Mumbai, as we all know, is the cradle of the working class movement in India, and Comrade Mahinder Singh was reared in the finest traditions of that working class movement. As the secretary of Mumbai State District Committee for 2 decades, we have seen how he worked to build the party and to develop the class and mass organizations. We can never forget the fact that it is the deep ideological commitment of Mahinder Singh to Marxism which enabled him to become not only a whole-timer but to work whole-time for the party for nearly 4.5 decades. On this occasion, I recall his big service to the party and the working class movement, his qualities as a leader who symbolized simplicity and integrity, and I pay tribute to his memory, and I hope that in the coming days more and more comrades in Mumbai and Maharashtra will follow his example. The comrades, the death of Comrade Mahinder Singh is a great loss to the Communist Party of India Marxist and the working class movement in this country. He was an important leader of the working class movement at Communist Party of India Marxist in Maharashtra. He made great contributions to building Communist Party of India Marxist and the working class movement in Maharashtra. I first met him in the middle of 1980s. At the time he was working in the youth movement. Later he became active in the working class movement and Communist Party of India Marxist and emerged as one of the important leaders in Maharashtra. He had very deep understanding of Marxism-Leninism. He studied all issues very meticulously. He also listened to the views of other comrades. He will take a position only after studying all the aspects of an issue. He was very friendly with everybody, and his death is a great loss personally for me also. Whenever I visited Maharashtra and Mumbai, he was always my host. Red salute to the memory of Comrade Mahinder Singh. Red salute to the memory of Comrade Mahinder Singh.
कॉमरेड महेंद्र सिंह का मौत की खबर मेरे पास जब पहुंचा तो बहुत ही बड़ा मुझे झटका लगा। कॉमरेड महेंद्र सिंह एक बहुत ही ईमानदार, सिंसियर और हार्ड वर्किंग हमारा नेता था। ही वाज नौजवान आंदोलन से लेकर किसान मजदूर आंदोलन और आगे बढ़ के वो मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी का राज्य नेता और बाद में सेंट्रल कमिटी मेंबर तक भी हुआ था। मेरे से उसका संबंध बहुत पुराना, 40 साल से ज्यादा था। मेरा पर्सनल सिर्फ ही वह हमारा कॉमरेड नहीं था, मेरा वो मेरा एक बहुत ही अच्छा दोस्त भी था। जब उसको मौत की खबर आया ये मेरे लिए बहुत बड़ा दुखद एक परिस्थिति पैदा किया है। जब 80 में नौजवान सभा तैयार करने के लिए मैं गया था बम्बई, तब कॉमरेड रंगनेकर ने कॉमरेड महेंद्र सिंह को इस आंदोलन में काम करने के लिए बताया और वो तब ट्रेड यूनियन का काम कर रहा था। तब कॉमरेड महेंद्र सिंह ने बम्बई का नौजवान को इकट्ठा किया और बॉम्बे लेवल पहला जो कन्वेंशन हुआ मैं अटेंड किया और उसी कन्वेंशन में महेंद्र सिंह को बॉम्बे सिटी का कन्वीनर बना के काम शुरू किया। उसके बाद कॉमरेड महेंद्र सिंह अपना मेहनत से पूरा राज्य में जाके नौजवान सभा को बनाया, उसका सचिव बन के महाराष्ट्र DYFI को मजबूत बनाया। उसके बाद आंदोलन के साथ साथ ट्रेड यूनियन आंदोलन भी आगे बढ़ाया, ट्रेड यूनियन को भी महाराष्ट्र का नेता बना और बाद में पार्टी का लीडर था और पार्टी का भी जब सेंट्रल कमेटी का मेंबर हुआ, रेगुलर सेंट्रल कमेटी मीटिंग में हम मिलते रहते थे, हम जब भी बम्बई में जाते थे हम उससे मिलते रहते थे रेगुलर। कुछ दिन पहले भी बात हुआ था, उसका तबीयत कभी खराब ऐसा बताया नहीं था, अचानक ऐसा उसका खबर हमारे लिए बहुत ही दुखद है। इस परिस्थिति में उसके मौत से हमारा जनवादी आंदोलन के सिर्फ नहीं है, एक नुकसान है कम्युनिस्ट आंदोलन के लिए भी महाराष्ट्र का और देश का एक काफी नुकसान हुआ। मैं इस दुखद घड़ी में मैं उसको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ और उसका परिवार को और उसके सारे साथियों को लाल सलाम कहता हूँ, सहानुभूति व्यक्त करता हूँ। महेंद्र सिंह अमर रहे, कॉमरेड महेंद्र सिंह लाल सलाम। It is with a sense of deep sorrow and loss that I join you, dear comrades of Maharashtra and especially Mumbai, in paying homage to our dear comrade Mahinder Singh, Central Committee member, veteran communist and trade union leader. Personally, I can't imagine a trip to Bombay without seeing comrade Mahinder Singh. For years, the Red Flag movement in Mumbai has been so closely associated with the work of comrade Mahinder Singh. His organizational abilities, I've seen him mentor so many comrades, and his sensitivity towards the special needs of women who are coming into left politics, his sensitivity towards that. I saw it when I used to come to Mumbai and Maharashtra as part of my work when I was General Secretary of AWA. And in so many ways, all the work he had done and the large network of people he knew, the way he could bring them all together and also use that wide network to enhance the cause of the working class, to be able to use those contacts to strengthen the party in Mumbai. It's so difficult in a city like Mumbai, and Comrade Mahinder Singh undoubtedly has played a very, very important role, which you all know so well. And apart from that, he was always ready to help. I don't know how many numerous times I had to contact him to ask him for help, and he was always ready for it. A worker going from Delhi or a worker coming from another place would call me up, was stranded in Bombay. I knew that Comrade Mahinder Singh was there to help him. And he was a wonderful human being. I am so sorry, my dear comrades, at his sudden, unexpected passing.
But we know his work is going to live on. So today, as I pay homage to him, we also extend deep condolences to his family. And for us, the larger family, Comrade Mahinda will always, and his memory, his work, will always live on. Lal Salaam, Comrade Mahinda. Amar Rahe, Comrade Mahinda. Maharashtra ke masoor trade union leader aur CI2 national working committee member Comrade Mahendra Singh ka nidhan mein CI2 gabheer shok prakat hai. Unka achanak jo mrityu hui ye हम सबको लिए एक इतना आकर्षक हुई जो हमारे सबके लिए एक बड़ा धक्का है, बड़ा झटका है. एक दिन पहले तक कवि महेंद्र सिंह मंडू ऑफिस में CI2 का इम्पोर्टेंट मीटिंग किया, कुछ अगला आंदोलन का योजना बना है. बोला जा सकता है मृत्यु का आखिरी दिन तक मजदूर वर्ग को संगठित करने का काम में वो लगे हुए थे. एंड उसके बाद अचानक हम लोग को सब कुछ छोड़ के चला गया बिकॉज ऑफ मसीब हार्ट अटैक. इतना आकस्मिक था जो एक बड़ा झटका था, अभी तक उसको हम झेल नहीं पाए. CI2 का कमरेड महेंद्र सिंह एक अच्छी आराम का जिंदगी छोड़ के मजदूर आंदोलन में सम्मिलित किया. वो खुद इंजीनियर थे, अच्छे काम करते थे, उसका अंडर में बहुत सारे वर्कर काम करते थे. लेकिन यही देखने लायक बात है जो वो ही और वर्कर को ही वो संगठित करना शुरू कर दिया था ट्रेड यूनियन, जिसको चलते उसको उसके काम के जगह से हटाया गया था, ट्रांसफर किया गया था. और उसके बाद वो कुछ समय बाद वो पूरा ही पूरा समय का कर्मी का रूप में मजदूरों को संगठित करके करने के काम में अपनी नियुक्त किया. ये एक उदाहरण है जैसे आज ये प्रक्रिया में कमरेड महेंद्र सिंह का जो सेक्रीफाइस के जो एक उज्जवल दृष्टांत रखा है, ये एक देखने लायक है और हम सबको ये एक अनुकरणीय चीज है. कमरेड महेंद्र सिंह अपने पूरा जिंदगी में यही उदाहरण छोड़ते हैं. लगातार मजदूर आंदोलन के साथ साथ वो युवा आंदोलन में भी पहल कदम किया, उसको संगठित किया अपने यंग एक्सचेंज सामूहिक आंदोलन में. और खास करके मजदूर वर्ग का जो मतादर्श है, पूंजीवाद के खिलाफ संघर्ष करते हुए ये पूंजीवादी शोषण व्यवस्था को बदलने का जो राजनीतिक दर्शन और चिंतन है, यही चिंतन में दीक्षित था कमरेड महेंद्र सिंह. और वही दिशा में जिंदगी भर काम करते रहा. ट्रेड यूनियन आंदोलन में, मजदूर आंदोलन में भी उसका जो भागीदारी है, ये दर्शन से प्रेरित होते हुए जो शोषण से आम जनता को, न केवल मजदूर वर्ग, आम जनता को मुक्ति दिलाना है, यही दिशा से काम करते रहा. मान के चलना, ये हमको याद रखना है, जो एक ऐसी राज्य से वो आंदोलन शुरू किया जो मजदूर आंदोलन के एक बड़ा सेंटर था, उसका एक उज्जवल संघर्ष की परंपरा था. महेंद्र सिंह अपने शुरुआती जीवन से, समटाइम्स फ्रॉम 1970s, ये परंपरा का सार दिमाग में रखते हुए, मजदूर वर्ग के दर्शन से प्रेरित होते हुए ये आंदोलन में अपने जिंदगी बिताया, अपना बलिदान दिया, अपने कंट्रीब्यूशन रखा. पूरा CI2 उसके याद करते हैं, उसका जो बड़ा कंट्रीब्यूशन को और उसका जो आकस्मिक देहांत में प्रकट शोक प्रकट करते हुए उसका जो अधूरा काम उसको आगे ले जाने का शपथ लेता है. CI2 का केंद्र का तरफ से यही है कमरेड महेंद्र सिंह के प्रति हमारे सम्मान. Comrade Mahinder Singh's death has been a great loss for the CPIM in Maharashtra
and for the working class movement in that state. It has also been a great loss for many of us who have known him for many years. I would just like to say in his memory that Comrade Mahinder Singh was a most unusual comrade in his commitment and in his honest dedication to the party and to the cause of a working class revolution in our country. He was completely untiring in his efforts, and he also behind a rather stern exterior, and he was not a very extroverted person, but he was full of compassion and full of kindness. I would also like to share that on one occasion we saw a very different Comrade Mahinder Singh. When Dr. Lakshmi Sehgal was contesting for president and there was a meeting arranged in the press club in Mumbai, some Shiv Senics tried to attack her supporters, and Comrade Mahinder Singh, we all said afterwards, ke unka bikat roop dekhne ko mila. He became red with fury and he removed the flag, and with the using the stick as a lathi, he actually physically chased away the Shiv Senics, shouting and abusing them. This was a completely different aspect of his personality that we saw, but it only proved his tremendous commitment to the red flag and to the party. And this commitment, of course, was part of his life, part of his persona till the very end, and his loss will be felt by our comrades in Maharashtra and by all of us very deeply. As I said, he was also very compassionate and very kind, and whenever a comrade had a problem or was in trouble, very quietly and without making any fuss or telling anybody about it, he was always ready to come to their help and prove that he was a real communist in the sense of the in the real sense of the word. So I would like to pay homage to his memory and also share my grief with his family, which must be completely traumatized by what has happened and by his loss. We all wish them and we all want to tell them that we are with them and we are standing with them in this hour of sorrow and grief. Dear comrades and friends and relatives of Comrade Mahinder Singh, when Comrade Dr. Ashok Thavale communicated to me the sad, untimely demise of Comrade Mahinder Singh, Central Committee member of Communist Party of India, Marxist, and a militant, renowned, competent trade union leader in Mumbai, I was literally shocked. I could not believe that. I always remember the serious, at the same time smiling, face of Comrade Mahinder Singh. I have had the experience of working with him in the youth movement. When I used to visit Maharashtra and Mumbai as the President of Students Federation of India in the early 80s, I had lot of occasion to meet Comrade Mahinder Singh in the Janashakti office in Globe Mill Passage in Worli. We have had food together. We have had programs together. Then later in Democratic Youth Federation of India, we worked together. I remember he having brought a huge contingent of students and youth from Maharashtra to participate in the All India demonstration of youth and students in Botla, demanding education for all and jobs for all. Then I could see he maturing as an important leader of the working class movement in Maharashtra.
and the head of the party. Now he is no more with us. He was a selfless working class leader. He was a militant leader of number of struggles of working class in defense of the rights of the toiling masses and various other sections of people. Let's salute to Comrade Mahendra Singh. I wish and hope that comrades of Maharashtra, friends and relatives of Comrade Mahendra Singh would be having enough courage and strength to overcome the irreparable loss of Comrade Mahendra Singh. Thank you for your patience. My Comrade Mahendra Singh ke sthiti ke prati apna sadda nivedan kar raha hu sabse pehle. Uski maut achanak hum sabko jala diya, khas karke कोविड से वो अच्छे होके निकले, बाद में हार्ट अटैक में मौत हो गई और व्यक्तिगत रूप से भी हमारी बहुत क्षति हुई कि क्योंकि एक लंबे अरसे से 40 साल के करीब 35 साल हम साथ थे, डीएफआई के सेंट्रल कमेटी के मेंबर कैसे से सीसी के मेंबर कैसे से एक साथ, बाद में महाराष्ट्र के पार्टी मुंबई के पार्टी के नेता के रूप में, ट्रेडर के नेता के रूप में हम उनको बहुत करीब से देखा, एक साथ काम किया है। और पिछले 30 साल से तो मुंबई में जब भी आना जाना होता था तो पहला काम होता था हमारे को महेंद्र को बताना, क्योंकि मुंबई पार्टी के जिले के सेक्रेटरी भी, स्टेट के सेक्रेटरी मेंबर भी, हमारे डीएफ के पुराने कुलीग, और हम एक साथ काम करने से जैसे एक दोस्ती हो जाता है, एक दोस्ताना ताल्लुकात। और बहुत ही सरल स्वभाव के थे, डेडिकेटेड पार्टी के प्रति लेकिन एकदम सिंपल, और साथ साथ ध्यान रखते थे, ख्याल रखते थे कॉमरेड का, सिर्फ मेरे बारे में नहीं। अगर हमारा कोई साथी बंगाल से और कहीं जगह से अगर मुंबई में जरूरतमंद हो, परेशान हो, खास करके इलाज के लिए हो, तो कॉमरेड महेंद्र को बताओ, वो फिर बाकी तमाम संपर्क बनाएंगे। और मेरे से और ज़्यादा संपर्क इसलिए हो गया था क्योंकि मैं डीएफआई का जनरल सेक्रेटरी बना 1990 में, और 91 में पार्टी कॉन्फ्रेंस जो है वो डीएफआई की जो कॉन्फ्रेंस थी सेंट्रल कमेटी की वो मुंबई में हुई, तो उसके लिए हमें वहाँ काफ़ी दिन रहना पड़ा था और सम्मेलन को सफल करने के लिए, तो मुंबई के कॉमरेड लोगों के साथ एक तालमेल हो गया था। बाद में सेक्रेटरी बनने के बाद हमने जब पर्याप्त जत्था किए मुंबई से अहमदाबाद तक, तो भी एक अलग से संपर्क हो गया था। और ख़ास करके 1993 के जनवरी महीने में जब बाबरी मस्जिद के साजिश के बाद दूसरे दौर का फसादात हुए मुंबई में, तो मुझे पार्टी के काम से ही निर्देश से ही वहाँ कुछ दिन रहना पड़ा था। तो मैं करीब से देखा कि अलग अलग स्थिति में कॉमरेड महेंद्र सिंह कैसे अपने धैर्य रख करके अपने सहनशीलता का परिचय देते थे, और कॉमरेड लोगों से किस तरह से उनका वार्ता होती थी और किस तरह से उन्हें मोटिवेट करते थे। मैं कॉमरेड महेंद्र सिंह के स्मृति के प्रति फिर से एक बार श्रद्धा से मन अर्पण करता हूँ। लाल सलाम कॉमरेड महेंद्र सिंह, कॉमरेड महेंद्र सिंह अमर रहे। I am shocked at the demise of Comrade Mahendra Singh, a senior leader of the working class movement of Maharashtra, one of the office bearers of Maharashtra State Committee of CITU, and working county member of CITU at the national level. He was suffering from COVID, but suddenly he lost his life. I knew Comrade Mahendra Singh in the early 2000s, when I wanted some information about the conditions of the workers in special economic zones in Mumbai, and I contacted him at the advice of Comrade Pandey, and he gave me that information. After that, I came across Comrade Mahendra Singh. I met him and interacted with him several times. He was very committed to the working class movement, to the cause of the workers. He left his job as an engineer to organize the workers. He could have led a comfortable life, but he chose the harder life of working for the poorer sections of the workers and other in general, the working class in general. Though he was also attacked by the gundas of the management during his work, he did not leave this job and he continued his work among the working class. The loss of Comrade Mahendra Singh is a serious loss
to the trade union movement, not only in Maharashtra, but in entire country. I pay homage to Comrade Mahendra Singh and convey my heartfelt condolences to his family and all the comrades in Maharashtra. धन्यवाद कॉमरेड प्रसाद. कॉमरेड्स, आता आपण या सभेला सुरुवात करीत आहोत. सर्वप्रथम मी या सभेचे अध्यक्ष, पक्षाच्या केंद्रीय कमिटीचे सभासद आणि महाराष्ट्र राज्य कमिटीचे सचिव कॉमरेड नरसय्य आडम यांना मंचावर येण्याची विनंती करीत आहे. मंचावर येण्यापूर्वी त्यांनी कॉमरेड महेंद्र सिंग यांच्या प्रतिमेला पुष्पहार अर्पण करावा. कॉमरेड आप डालिए, कॉमरेड उनका भी होगा, कॉमरेड उनको भी मिलेगा. कॉमरेड्स, पुष्पहार घालण्याचं काम कॉमरेड महेंद्र सिंग यांचे जे केंद्रीय कमिटीतले सहकारी होते त्यांच्यातर्फे होणार आहे आणि फक्त मुंबई कमिटीतर्फे एक हात आप डालिए ना, आप अध्यक्ष आइए फिर उनका. अच्छा ठीक ठीक, कॉमरेड पहला पुष्पहार पक्षाचे महासचिव सरचिटणीस कॉमरेड सीताराम यांचे. अमर रहे. कॉमरेड सीताराम आप भी आइए मंच पर अभी. हाँ, होय माझा रेडी होता इधर लेके मैं पार्टी के पॉलिट ब्यूरो के सदस्य कॉमरेड नीलोत्पल बसु से विनती कर रहा हूँ कि कृपया वो मंच पर आए और महेंद्र सिंह की प्रतिमा को अमर रहे. लाल सलाम. मैं अभी कॉमरेड महेंद्र सिंह की पत्नी श्रीमती सावित्री सिंह इनसे विनती करता हूं कि कृपया मंच पर आइए बाबू. पक्षाचे केंद्रीय कमिटीचे सभासद कॉमरेड डॉक्टर अशोक ढवळे यांना मी विनंती करतोय की मंचावर यावं, एक पुष्पहार कॉमरेड सिंग यांच्या प्रतिमेला अर्पण करावा. पक्षाच्या केंद्रीय कमिटी सदस्य कॉमरेड मरियम ढवळे यांना मी विनंती करतो की त्यांनी कृपया मंचावर यावं आणि कॉमरेड महेंद्र सिंग यांच्या प्रतिमेला पुष्पहार अर्पण करावं. अमर रहे.
पक्षाच्या मुंबई कमिटीच्या वतीने मुंबई सचिव मंडळ सदस्य कॉमरेड सोनिया गिल यांनी कृपया पुढे यावं, कॉमरेड महेंद्र सिंग यांच्या प्रतिमेला पुष्पहार अर्पण करावा. लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम, अमर रहे, अमर रहे. कॉमरेड्स आणि मित्रांनो, या आदरांजली सभेला अनेक पक्षांचे नेते आपले आदरांजलीपर विचार मांडण्यासाठी इथे आलेले आहेत. मी लाल निशान पक्षाचे नेते कॉमरेड विजय कुलकर्णी यांना मंचावर येण्यासाठी आमंत्रित करीत आहे. भारतीय कम्युनिस्ट पक्षाचे कॉमरेड प्रकाश रेड्डी आलेत का? भारतीय कम्युनिस्ट पक्षातर्फे कॉमरेड मिलिंद रानडे हे आदरांजलीपर विचार मांडणार आहेत. तर कॉमरेड मिलिंद रानडे यांना मी मंचावर येण्यासाठी आमंत्रित करीत आहे. अजून कोणी आमदार, माजी आमदार विद्याताई चव्हाण आले आहेत का? नाही, ठीक आहे. साथी प्रभाकर नारकर, जनता दल सेक्युलर. साथी मेराज सिद्दीकी, समाजवादी पार्टी. ऍडव्होकेट डॉक्टर सुरेश माने, बहुजन रिपब्लिकन समाजवादी पक्ष. कॉमरेड अनिल त्यागी, एसयूसीआय कम्युनिस्ट. या कॉमरेड जयराम विश्वकर्मा, उनमें से कोई भी है तो कृपया मंच पर आए. ठीक है, मी आता मंचावर सीआयटीयूचे राज्याचे सचिव आणि केंद्रीय कामगारी समितीचे सभासद कॉमरेड डॉक्टर विवेक मानपेरो यांना मंचावर येण्यासाठी आमंत्रित केले. कॉमरेड डॉक्टर विवेक मानपेरो, सीआयटीयू मुंबईचे अध्यक्ष आणि कॉमरेड महेंद्र सिंग यांचे अत्यंत जवळचे सहकारी कॉमरेड के नारायण यांना मी मंचावर घेण्यासाठी आमंत्रित करीत आहे. कॉमरेड के नारायण, डीवायएफआयच्या राज्य सचिव कॉमरेड डॉक्टर प्रीती शेखर यांनी कृपया मंचावर यावं, त्यांना आमंत्रित केलं. एसएफआयच्या राज्य उपाध्यक्ष कॉमरेड कविता भरे, जाती अंतर संघर्ष समितीचे निमंत्रक कॉमरेड शैलेंद्र कांबळे यांनी कृपया मंचावर यावं. अल्पसंख्याक हक्क संघर्ष समितीचे निमंत्रक कॉमरेड सईद अहमद यांनाही मंचावर येण्यासाठी मी विनंती करीत आहे. कॉमरेड्स, काही नेते अपेक्षित आहेत. शेतकरी कामगार पक्षाचे
ॲडव्होकेट बाय ॲडव्होकेट राजेंद्र बोर्डे उपस्थित आहे, पण त्यांनी इथे कळवलेलं आहे की शेतकरी कामगार पक्षाचे नेते आमदार भाई जयंत पाटील हे येत आहेत तिथे, आणि ते त्या पक्षाचे प्रतिनिधी असतील आणि ते आनंदीवर त्यांना विचार मांडतील, तर निश्चितच जसे जसे नेते येतील त्यांना आपण आमंत्रित करू मंचावर. आजच्या सभेची आपण सुरुवात करतो. सर्वप्रथम मंचावरील सर्व मान्यवर नेतेगण, कॉमरेड्स आणि मित्रांनो, या आदरांजली सभेमध्ये आपलं स्वागत असं म्हणणं कदाचित उचित होणार नाही, आणि म्हणून मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पक्षाच्या मुंबई कमिटीतर्फे मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पक्षाच्या मुंबई कमिटीतर्फे या नात्याने मी सर्वप्रथम आपणा सर्वांचे मनपूर्वक आभार मानतो. आपण इथे आवर्जून एवढ्या मोठ्या संख्येने कॉमरेड महेंद्र सिंग यांना आदरांजली व्यक्त करण्याकरता म्हणून जी सभा आपण आयोजित केली त्या सभेला आज उपस्थित झाला त्याबाबतीत त्याबद्दल आपले सर्वांचे आभार. आणि विशेषतः आपण पाहता की पक्षाचे सरचिटणीस दिल्लीहून खास केवळ या सभेसाठी वेळ काढून आज आपल्यामध्ये उपस्थित आहेत, तर आपणा सर्वांचे आभार मी प्रथम व्यक्त करतो. 4 जुलैला जेव्हा कॉमरेड सिंग यांच्या निधनाची बातमी कळली, एक दिवस अगोदरच त्यांनी सीआयटीच्या मुंबई कमिटीच्या सभेला संबोधित केलं, त्या सभेला आम्ही सगळे होतो, त्यांचे विचार त्यांनी मांडलेले, आणि स्वप्नातही असं कधी वाटलं नाही की सकाळी सकाळी फोन भंगणेल काही कॉमेंट्सचा आणि त्यांचं निधन झाल्याची बातमी कानावर पडेल. खरं पाहता पायाखालची जमीन सरकल्यासारखं झालं, कारण मुंबईच्या आम्हा सगळ्या कॉमेंट्सना कॉमरेड सिंग म्हणजे एक आधारस्तंभासारखे होत, एक आधारवडासारखे होत. 42 वर्ष त्यांच्याशी जो माझा संबंध होता, त्या 42 वर्षाचा संपूर्ण जीवनपट त्यांना 5 मिनिटांमध्ये डोळ्यापासून सरकत. कॉमरेड सिंग इंजिनियर होते, तिथे ते काम करत होते, तिथे कामगारांना अन्याय झाल्यानंतर त्यांनी कामगारांना संघटित केलं आणि महाकाविरुद्ध बंड केले. या गोष्टी आपल्याला माहिती आहे, आपण वाचल्या आहेत पक्षाच्या लोकप्रतिनिधींनी. परंतु कॉमरेड सिंग यांच्या डीएनए मध्ये कदाचित शोषणाविरुद्ध बंड करण्याची एक वृत्ती होती, एक पिंड होता त्यांचा, आणि शोषणाविरुद्ध विषमतेविरुद्ध लढण्याकरता म्हणून ते नेहमी तत्पर असायचे. महाराष्ट्रामध्ये त्यांनी युवा आघाडी मानली, कामगार आघाडीचं काम पण मुंबईमध्ये संघटित कामगार वर्ग हळूहळू उंडाळा जात असताना जो काही मुलगा आहे त्या कामगारांना संघटित करून टिकवलं, आणि असंघटित क्षेत्रामध्ये कामगार आघाडीचं काम जे ते नव्याने सुरू करून तिथे ते वाढवणं हे महत्वाचं काम केलेलं आहे. आणि त्याच्याच जोडीला ते 19 वर्ष मुंबईच्या कमिटीचे सचिव होते, आणि मुंबईमध्ये जी काय पक्ष संघटना आज आपण पाहतो, अनेक विश्रामंत कार्यकर्ते, अनेक तरुण कार्यकर्ते युवा आघाडीच्या कार्यातून फेडरल आघाडीमधलं पण आणि पक्षामध्ये पण तरुण कार्यकर्ते आणि विश्रामंत कार्यकर्ते बनवण्याचं काम अत्यंत महत्वाचं असं त्यांनी काम केलेलं आहे. माझ्या आठवणीप्रमाणे जर सांगायला गेलं तर वैचारिक स्पष्टता, वैचारिक अभ्यास, साधी राणी, अत्यंत लढाऊ वृत्ती, निडर स्वभाव आणि कॉमरेड्सची सतत पाठराखण ही कॉमरेड सिंग यांची वैशिष्ट्ये होती, आणि त्याच्याच गोडीला सचिव म्हणून जी त्यांची जबाबदारी होती ती पण ते काटेकोरपणे त्यांनी 21 वर्ष ती काटेकोरपणे पार पाडली. 2-3 पैलूंवर मी थोडस बोलेन. एक म्हणजे सचिव असलेवेळी पक्षाच्या कमिटीमध्ये किंवा शाखेमध्ये एखादा कार्यकर्ता जी काही बहुमताची भूमिका असेल त्याला पर्याय म्हणून काही जर त्यांनी मांडणी केली तर कधी कॉमरेड सिंगने त्याच्यामध्ये धूप धरला नाही किंवा ती मांडणी तशी करू नको म्हणून त्याला अडवलं. उलट ती मांडणी त्याला करण्याकरता पूर्णपणे संधी या पक्षांतर्गत लोकशाहीच्या नियमानुसार मिळाली पाहिजे याच्या बाबतीत ते नेहमी आग्रही असत, आणि कधी कधी त्यांना हे असंही वाटायचं की हा जो पर्यायी विचार मांडला जातो त्याच्यामध्ये काहीतरी तथ्य आहे, त्याच्यामध्ये काहीतरी वजन, आणि अशा वेळेला कधी कधी बैठक संपल्यानंतर ते हळूच त्या कार्यकर्त्याला सांगायचे की ठीक आहे आज बहुमत या दिशेने आहे, परंतु तुम्ही जे मांडताय त्याच्यामध्ये तथ्य आहे,
बहुमताचा जो काही विचार आहे, बहुमताचा जो काही निर्णय आहे, त्याचा त्यावर अमल करा. परंतु तुमचं म्हणणं जे ते मांडण्याचा अधिकार तुमचा अबाधित ठेवा, मांडत राहा. पक्षाच्या अनुभवातून नंतर कदाचित असं आढळलं की आज जे तुम्ही मांडताय ते जास्त संयुक्तिक आहे, तर पक्षाची भूमिका बदलेल. तर अशा रीतीने पक्षाच्या पक्षामधली जी लोकशाही आहे ती टिकवण्याकरता सचिव म्हणून जे काम करायचं ते काटेकोर प्रयत्न करत असते. त्याच्या जोडीला पक्षाचा जो दुसरा नियम आहे की पक्षाची जी ज्येष्ठ कमिटी असते ती अनुभवाच्या आधारे जी काय आकलन करते त्या आकलनाच्या आधारे त्यांचा निर्णय हा अधिक योग्य असण्याची शक्यता जास्त असते. आणि म्हणून दुसरा नियम आहे की ज्येष्ठ कमिटीने जे मार्गदर्शन केलेलं आहे त्याला ग्राह्य धरून आपण पुढे काम केलं. कॉमेंट सिंग ज्येष्ठ कमिटीचा जो काही निर्णय असेल जी काय भूमिका असेल ती ज्येष्ठ कमिटीची भूमिका आहे म्हणून तुम्ही मान्य करा असं त्यांनी कधीही कुठल्या कनिष्ठ कमिट्यांच्या बाबतीत किंवा शाखांमध्ये केलं नाही. ही ज्येष्ठ कमिटीची भूमिका मुंबई कमिटी ती योग्य कशी आहे हे सतत पटवून देऊन सगळ्या कार्यकर्त्यांना ते पटल्यानंतर मग त्यांच्यामधली जी वैचारिक एकता आहे, एकजुटता आहे, ऐक्य आहे ते विकसित करण्याचं काम कमिटीचे सचिव म्हणून प्रत्येक वेळेला केलं. आणि या ज्या काही खोटी आहेत त्यांच्या त्या मला नेहमी आठवतात आणि त्याचं अनुकरण करण्याचं काम आम्ही सर्वजण मुंबईमध्ये करतो. कॉमेंट्सची पाठरखण करण्याचं काम म्हणजे दडपशाही खेळणाऱ्या कॉमेंट्सची पाठरखण सतत कॉमेंट सिंगनी केली. कॉमेंट नारायण विद्या या कोविडच्या काळामध्ये कॉमेंट नारायणजींनी शासनातर्फे जी काय मदत मिळते तुटकून जी मदत मिळते त्याच्या बाबतीत रोज सगळ्या जिल्हाधिकाऱ्याकडे आणि मनपा अधिकाऱ्यांकडे व्यक्त केलं आणि रोज व्यक्त केला, निषेध केला. म्हणून कोविडची लागण नसतानाही त्यांना जाणून बुजून विलगीकरण करून काम नाही, त्यांची सुद्धा उच्च न्यायालयामध्ये घटना दाखल करून त्यांची सुद्धा उत्सवात काँग्रेस सिंधी कधी विश्रांती घेतली नाही, क्षणभरी विश्रांती घेतली नाही. या अनेक ज्या गोष्टी आहेत या गोष्टी आज निश्चितच आपल्याला निश्चितच त्याच्यावरती दाखवण येते. शेवटची एकच गोष्ट इथे मांडून मी माझं प्रस्तावी संपवी ती म्हणजे काँग्रेस सिंग आम्हा सगळ्या कार्यकर्त्यांना सतत सांगायचं की मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पक्षाचा आमचा एक कार्यक्रम आहे, आमचं एक उद्दिष्ट आहे, आमची त्या बाबतीत ध्येय जोडलं आहे. परंतु आपल्या उद्दिष्टापर्यंत जाण्याचा आपला जो मार्ग असेल तो काय सरळ सोप नसतो. खास करके असलेला वेळी वाक्य वर्ण घेत आपल्याला त्या उद्दिष्टापर्यंत जावं लागेल. आणि म्हणून प्राप्त परिस्थितीमध्ये प्रचलित परिस्थितीमध्ये आपल्या उद्दिष्टांच्या विरोधात काम करणारा प्रमुख विरोधक कोण आहे त्यांचा जो सगळ्यात घातक पैलू आहे त्याला बोधक करण्याकरता जर आपल्याशी थोडेसे मतभेद असलेले पण काही पक्ष असतील, काही संघटना असतील, काही शक्ती असतील, या सर्वांची जर व्यापक एकजूट करणं आवश्यक असेल तर त्याच्या बाबतीत आपण लवचिक पण ही लवचिकता पण कॉमेंट सिंगनीच आम्हाला या मुंबईच्या कॉमेंटना शिकवलेली आणि या लवचिकतेला घेऊनच निश्चितच त्यांचे विविध पक्षांच्या नेत्यांसोबत हिवाळ्याचे संबंध होते आणि त्या दृष्टीने अनेक नेत्यांनी या सभेमध्ये आदरांजली व्यक्त करण्याकरता आम्ही येऊ अशी ग्वाही आपल्याला दिलेली. तर म्हणून कॉमेंट्स या सगळ्या गोष्टींबाबत पुन्हा एकदा कॉमेंट महेंद्र सिंग यांना आदरांजली मी व्यक्त करतो. खरं म्हणजे त्यांनी मला घडवलं ते पण आपल्या सर्वांसमोर मांडायला निश्चितच ते मान्य केलंच पाहिजे. ते मान्य करून कॉमेंट महेंद्र सिंग यांना पक्षाच्या मुंबई कमिटीतर्फे आणि माझ्यातर्फे आदरांजली व्यक्त करून या सभेची पुढील कार्यवाही सुरू होण्याकरता पक्षाच्या राज्य कमिटीचे सचिव, केंद्रीय कमिटीचे सभासद कॉमरेड अक्षय आनंद यांना मी विनंती करतो. कॉमरेड अक्षय आनंद यांनी पक्षाचे आमदार कॉमरेड विनोद तिकोले यांनी पण मंचावर कॉमरेड विनोद तिकोले कॉमरेड विनोद तिकोले यांनी मंचावर पक्षाचे आमदार कॉमरेड विनोद तिकोले अध्यक्षांच्या वतीने मी सर्वप्रथम भारतीय कम्युनिस्ट पक्षाचे
विशेष आजच्या सभेमध्ये जे आदरांजलीवर विचार मांडणार आहे कॉम्रेड मिलिंद रानडे यांना इथे आमंत्रित करते आणि त्यांनी आपल्या विचार मांडले. कॉम्रेड महेंद्र सिंग यांना गेली जवळजवळ 30 वर्ष मी ओळखत होते आणि गेले 30 वर्ष ते साधारणपणे तसेच दिसत आलेले आहे. त्यांच्या दिसण्यामध्ये सुद्धा काही फारसा फरक झाला नाही. महेंद्र सिंग म्हटल्यानंतर प्रथम डोळ्यासमोर जर काही येत असेल तर एक अतिशय ठामपणे एखादी गोष्ट करायची ठरल्यानंतर करणारे व्यक्ती. जाहीर सभांमध्ये महेंद्रसिंग भाषण करत राहिल्यानंतर ते खरोखर पार्टी डिसिप्लिनचे एक कार्यकर्ते होते. त्यामुळे पार्टीची जी लाईन आहे ती लाईन ते व्यवस्थितपणे त्या मीटिंगमध्ये मांडायचे. ही मीटिंग ट्रेड युनियनची असेल तर सीटूचं जे धोरण आहे ते तिथे मांडायचे. सगळ्यांची एकजुटीची जर काही मीटिंग असेल तर एकजुटीच्या मीटिंगमध्ये जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम ठरलेला आहे त्या कॉमन मिनिमम प्रोग्राम मध्ये जेवढी मांडणी बसेल तेवढी मांडणी ते करायचे. ते बाहेरून फणसासारखे अनेकदा कडक वाटायचे. मीटिंगमध्ये एखादा अधिक वक्ता असेल नाही नाही उसको बिलकुल अभी बात कमी करण्यात आले का असं ते खडसून सांगायचे. पण नंतर त्या वक्त्याला सांगायचे की बहुत आदमी थे इसके लिए तुमको मना किया. आज मला या निमित्ताने असंही सांगावं असं वाटतं की मुंबईचा पक्ष त्यांनी ज्या पद्धतीने बांधलाय त्याचं चित्र या सभेमध्ये दिसतंय. महिलांची संख्या ज्या मोठ्या प्रमाणात आहे हे सीपीएमने पक्ष बांधत असताना महिलांना त्यांची घरची जबाबदारी ही जास्त असते पुरुषांपेक्षा पण तरीही पक्षामध्ये आणलं पाहिजे पक्षामध्ये त्याला स्थान दिलं पाहिजे ही एक त्यांची नेहमीची बाब असायची आणि ते आज इथल्या मीटिंगमध्ये दिसतंय. इथल्या सभेमध्ये कामगार वर्गात आलेले कार्यकर्ते दिसतायत आणि त्यामुळे सीपीएमची एक पक्ष बांधण्यामधली जी एक कटाक्ष असतो की त्याच्यामध्ये पक्षाचे घडवलेले कार्यकर्ते असले पाहिजेत त्याचंही रूप इथे दिसतंय. महेंद्रसिंग हे वेगवेगळ्या पद्धतीने वेगवेगळ्या ठिकाणी वावरताना आम्ही पाहिलेले आहेत. त्यांच्याबरोबर काम करणं हे कधी कधी कठीण सुद्धा असायचं कारण त्यांची एकदा लाईन पक्की झाली की त्यांना त्याच्यापासून फ्लेक्सिबिलिटीने थोडस असं करूया थोडंसं तसं करूया हे सांगणं कठीण असायचं. ते एकदा ठरलं की ठरलं या पद्धतीचे होते पण ते धरसोड वृत्तीचे बिलकुल नव्हते. ठरलं की ठरलं याचा अर्थ त्यांना जे इच्छित असेल जे साध्य करायचं असेल जी एकजूट करायची असेल ते एकजुटीच्या दृष्टीने ते करायचे. आणि मध्यंतरी जेव्हा एक मोठा मोर्चा झालेला होता शेतकऱ्यांच्या प्रश्नावरती सगळ्या एकजुटीचा मोर्चा झालेला होता त्या सगळ्या काळामध्ये सीपीएमचे लोक ज्या पद्धतीने काम करत होते आणि त्याच्यामध्ये इथे राजू बोर्डे बसलेला आहे राजू बोर्डेने ज्या पद्धतीने तिथे काम केलं होतं ती मीटिंग शेतकऱ्यांची एकत्रित करण्याकरता तर त्याच्यामध्ये एक शिस्त आणि काटेकोरपणा हाही त्याच्यामध्ये दिसतो. मला या निमित्ताने एक अजून एक सांगायचं आहे की आता हे जे मॉडर्न टेक्निक आहे की आज दिसत नाही असं डाव्या चळवळीमध्ये जरा कमी दिसतं की अशा पद्धतीने वेगवेगळ्या नेत्यांचा व्हिडिओ घेऊन तो एकत्रितपणे पटापट दाखवणं तर हे सुद्धा मला असं वाटतं की डॉक्टर मॉन्टेरो मला वाटतं त्याच्यात असावेत कारण त्यांनी मध्यंतरी जो एक सीपीएमच्या भांडूपच्या ऑफिसला एक प्रोग्राम केला होता सगळ्या लोकांना मानानंद न करणारा तर ही अशी नवीन जी उपकरणं आहेत नवीन जे करण्याची टेक्नॉलॉजी आहे याचा वापर सुद्धा पक्ष वाढवण्याकरता केला पाहिजे आणि तरुण मुलांच्याकडे त्यांचं विशेष लक्ष असायचं. आज मुंबईमध्ये त्यांच्या मृत्यूच्या एक आठवडा मला अगोदर शेतकरी कामगार पक्षाच्या ऑफिसमध्ये मीटिंग झाली होती त्या मीटिंगला तेच अध्यक्ष होते आणि सर्व पक्षीय एकजूट करून आपण पुढे कसं जायला पाहिजे याच्याबद्दलची ती मीटिंग होती. मला असं वाटतं की कॉम्रेड महेंद्र सिंग यांची
मुंबईतल्या आता ट्रेड युनियन मुवमेंट क्षीण झालेली आहे, डावी चळवळ सुद्धा क्षीण झालेली आहे आणि आपल्यावरती फॅसिस्ट पद्धतीचा हल्ला आता नरेंद्र मोदी सरकारकडनं होतोय. अशा वेळेला काँग्रेसचं अचानक जाणं, त्यांना कधीही आजारी असलेलं बघितलेलं नव्हतं, ते नेहमी प्रत्येक चळवळीमध्ये पुढे असायचे, तेव्हा त्यांची उणीव ही या फॅसिझमच्या विरुद्धच्या लढ्यामध्ये आम्हाला नेहमी जाणवेल. त्यांच्या स्मृतीला मी वंदन करतो, अभिवादन करतो, धन्यवाद. यानंतर अध्यक्षांच्या वतीने लालिशान पक्षाचे नेते आपण विजय कुलकर्णी यांना मी आमंत्रित करते आपले विचार मांडणार. त्यामुळे विजय कुलकर्णी गेले 40 वर्ष त्यांच्याही थोडस आवड करतो. सीपीएमची आणि लाल निशाण पक्षाचं गिरणे कामगार आघाडी असेल किंवा नंतर लालनिशाण पक्ष असेल, या व्यवहारामध्ये मी स्वतः आहे. काँग्रेस पी के कुर्डेंपासून साथी रामणेकर असो, नंतरच्या काळामध्ये महेंद्रसिंग असो, या सर्व प्रवासात सुरुवातीला काँग्रेस डी एस कुलकर्णींचा मुलगा आणि नंतर तुम्ही त्यांच्या निधनानंतर विजय कुलकर्णी म्हणून या संबंध प्रवासात आहे. अंधेरीचा ऑफिस असो, नाहीतर जनशक्तीचा ऑफिस असो, अंधेरीच्या ऑफिसमध्ये बेस्ट कामगार संघटनेचं पदाधिकारी आणि नंतर जनशक्तीमध्ये डावी आघाडी म्हणून कॉम्रेड महेंद्रसिंगचा बरोबर काम करण्याचा संधी मला मिळाली. कॉम्रेड महेंद्रसिंगांचं वैशिष्ट्य मला ते जाणवलं. तस कॉम्रेड मिटिंगनी वर्णन केलं, अतिशय कडक असं त्यांचं मी वर्णन करेन. पण एक्झुटीच्या कार्यक्रमांमध्ये सर्व पक्षांना बरोबर घेऊन जाऊन एका नियमित स्वरूपात ते नेहमीच होते. अगदी जो परवा आपण होते 23 जुलैला, ज्याचं भाषण 26 जुलैला आपण त्यांचं भाषण ऐकलं त्या स्क्रीनवर, त्यामध्ये आपण महेंद्रसिंग पुढाकारांनी होते असे एक अनुभवी आणि श्रेष्ठ ज्येष्ठ नेतृत्व आपल्याला सोडून गेले अचानकपणे आणि संबंध डाव्या चळवळीचं त्याच्यामध्ये मुंबईच्या चळवळीचं लक्षात घेता परत मोठं एक नेतृत्व आपल्याला सोडून गेलेलं आहे आणि त्याची भरपाई आपण कशी करणार, आपल्याला सगळ्यांना मिळून ते करायचं आहे. या सर्व क्रमामध्ये अगोदर त्याला अग्निशमन
क्रिमिनवादी आणि आताचा लालकृष्ण पक्ष हा या पोकळीमध्ये पोकळी भरून करण्याकरता जे काही कर्तव्य करायचं असेल ते करेल एवढंच आश्वासन लालकृष्ण पक्षातर्फे आणि माझ्या सर्व सहकाऱ्यांतर्फे मी देतो आणि या ठिकाणी थांबतो. अध्यक्षांच्या अनुमतीने मी आता पक्षाध्यक्ष कमिटीचे सभासद आणि अखिल भारतीय किसान सभेचे राष्ट्रीय अध्यक्ष कॉमरेड डॉक्टर अशोक ढवळे यांना विनंती करतो की त्यांनी इथे आपले विचार मांडावे. आज के इस शोक सभा के अध्यक्ष दलवाई साहब आए हैं, कांग्रेस के एमपी, हम उनका स्वागत करते हैं. आज के सभा के अध्यक्ष कॉमरेड नरसैया आलम, कॉमरेड सीताराम येचुरी, कॉमरेड नीलोत्पल बसु, हमारी बहन सावित्री ताई सिंह, हुसैन दलवाई, मिलिंद रामणे, विजय कुलकर्णी, राजू कोल्डे और खास करके मैं पांच व्यक्तियों का जरूर यहां उल्लेख करना चाहता हूं कि जो आज 80 और 90 साल के ऊपर के होते हुए भी आज इस सभा में यहां मौजूद है. कॉमरेड अशोक बैनर्जी, कॉमरेड किशोर ठेकेदार, कॉमरेड टी आर कृष्णन, कॉमरेड सईद अहमद, कॉमरेड पी एम वर्तक और मेरे सभी साथी. कॉमरेड महेंद्र सिंह को श्रद्धांजलि देने का वक्त इतने जल्दी आएगा ऐसा किसी को भी सपने में नहीं लगा होगा. उनके बारे में जो चार पांच बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्से है ये मैं बहुत संक्षिप्त में कहने के प्रयास करूंगा. हमें याद है हम जब पार्टी में आए 43 साल पहले तो कॉमरेड पीवी रामनेकर इन्होंने हमको कम्युनिस्ट कैसा होना चाहिए इसके बारे में कॉमरेड स्टालिन का एक कोटेशन उन्होंने हमेशा वो हमको बताते थे और वो बोलते थे कि कॉमरेड स्टालिन ने ये कहा है यू मस्ट हेट द क्लास एनिमी, यानी जो हमारा वर्ग दुश्मन है उसके प्रति आपके मन में घृणा होनी चाहिए तो ही आप सही कम्युनिस्ट रहेंगे. ये बात बाकी सभी बातों से ज्यादा मैंने खुद कॉमरेड महेंद्र सिंह में देखी है. शुरुआत से लेकर अंत तक जिस किस्म से पुलिस के हमले को कॉमरेड महेंद्र सिंह जैसे जबरदस्त तरीके से एक सामने जाते थे, लड़ते थे, क्योंकि आखिर में पुलिस कौन है, इस राज्य सरकार का नुमाइंदा है. ये तो हमने कई बार देखा, आप सभी ने कई बार देखा होगा. और आखिर में 26 जून को खेती बचाओ जनतंत्र बचाओ के दिन जब हमारे सभी प्रागतिक पार्टियों का उन्होंने नेतृत्व किया और महाराष्ट्र के गवर्नर से वो मिले उशारी साहब से, तब उनके साथ बात करते हुए कॉमरेड महेंद्र सिंह यानी कोश्यारी साहब कौन है आप जानते हैं, आरएसएस के बीजेपी के बहुत जाने माने नेता, इसीलिए तो उनको राजभवन में यहां रखा. उनको कॉमरेड महेंद्र सिंह कहते हैं सबके सामने आपकी मोदी सरकार यहां अघोषित इमरजेंसी लादने का प्रयास कर रही है. इसको हिम्मत लगता है साथियों,
लेकिन कॉमरेड सिंह एकदम नेचुरली बोलते थे, ये जो है अपने वर्ग दुश्मन के प्रति घृणा बीजेपी की तरफ, एक जमाने में शिवसेना की तरफ। उनके भाषण देखिए, उनके जो लिखे हुए शब्द देखिए, इससे हमें मालूम पड़ता है एक बात। दूसरी बात, मार्क्सवाद लेनिनवाद के ऊपर पूरा निष्ठा, पूरा विश्वास, और उसके चलते उनके पूरे जीवन को एक दिशा उन्होंने दी। सीआईटीयू में काम, डीवाईएफआई की स्थापना करना बहुत मुश्किल काम था उस वक्त, डीवाईएफआई थी नहीं, लेकिन 70 के दशक में उन्होंने उसको खड़ा करने का प्रयास किया। 80 के बाद पूरे महाराष्ट्र में आस्ते आस्ते उसको फैलाया, और पार्टी के अंदर लगातार जो काम उन्होंने किया, उन्होंने लगातार मार्क्सवाद लेनिनवाद के सिद्धांत को मद्देनजर रखते हुए हर चीज उन्होंने अपने जीवन में की। मैंने कभी भी इन 43 सालों में कॉमरेड महेंद्र सिंह ने राजनैतिक भूमिका में या विचारधारात्मक भूमिका में या सांगठनिक भूमिका में कभी भी गलत लाइन ली, ऐसा मैंने तो कभी नहीं देखा, और किसी ने भी देखा नहीं होगा। कभी भी गलत जो कहते थे वो बात एकदम सही कहते, ये एक उनका दूसरी खासियत। पार्टी के राज्य कमेटी में हमने देखी, पार्टी के सेंट्रल कमेटी में हमने देखी, मुंबई कमेटी में हमने देखी, कई साल हम खुद थे, और बाकी डीवाईएफआई और बाकी सब चीज में हमने ये देखा। तीसरी जो बात थी, वैचारिक राजनीतिक सब हमारे पास चीज है, बात नहीं है, लेकिन अपने उसूलों के लिए मेहनत करने का भी एक जबरदस्त इच्छा शक्ति होगी तो वो सही कॉमरेड है, ये कॉमरेड महेंद्र सिंह मानते हैं, और उसको वो एक्चुअली अमल में लाते थे, लागू करते थे अपने खुद के जीवन में। कई बार हमने देखा, हमारे सभी साथियों ने देखा, जनशक्ति में हो, अंधेरी में हो, भांडुप में हो, पूरे महाराष्ट्र के अलग अलग जिले में हो, लेकिन कॉमरेड सिंह ने जो जिम्मेदारी दी, उस जिम्मेदारी को कभी भी उन्होंने ऐसे नजरअंदाज नहीं किया, और उसके लिए जो भी करना चाहे वो हर वक्त वो काम पूरा ही करते थे। कभी उनसे ऐसा नहीं हुआ कि भाई काम मेरा अधूरा रह गया, मेरा पूरा नहीं हुआ, ऐसा कभी नहीं हुआ। चाहे आंदोलन का हो, चाहे कुछ लिखने का हो, चाहे कोई रिपोर्ट बनाने का हो, ऐसे कभी हमने नहीं देखा। और रात रात तक हमने खुद देखा है जनशक्ति में कुछ बातों के ऊपर रात रात तक वो बैठते थे, रात रात तक एरिया में जाकर सभा लेते थे, हमारे यूनिट की, हमारी पब्लिक मीटिंग, ये सब लगातार हमने देखा है, आप सभी ने देखा है। कभी भी वो कि भाई अभी मुझे थकावट आ गई, इस प्रकार से कॉमरेड सिंह के मुंह से हमने किसी ने कभी हमने सुना नहीं। और एक आखिरी बात, ये पूरे दौर में कॉमरेड महेंद्र सिंह ने खास तौर से मुंबई के पार्टी पर, उनकी तो जान ही थी मुंबई की पार्टी, और मुंबई के पार्टी को उन्होंने पिछले कई सालों से, 21 साल तक वो मुंबई पार्टी के सेक्रेटरी थे, और मुंबई की तरफ हर यूनिट की तरफ जिस प्रकार से उन्होंने ध्यान दिया, ऐसा शायद ही किसी ने दिया होगा। और उस ध्यान से आज यहां पर कई हमारे साथी जो आए हैं, नौजवान साथी है, महिला साथी है, बुजुर्ग भी साथी है, लेकिन हर साथी को मदद करने का, मार्गदर्शन करने का लगातार कॉमरेड महेंद्र सिंह ने पूरे अपने जिंदगी में काम किया, ये हम कभी नहीं भूलेंगे।
महाराष्ट्र के कई नौजवान साथी डीवाई फाइटर जिसके वो जनरल सेक्रेटरी थे पहले, ऐसे कई साथियों को उन्होंने बनाने का प्रयास किया, पार्टी के नजदीक लाने का प्रयास किया। और हमेशा जो उनका रवैया था कि भाई ये सब हम कर रहे हैं, डीवाईएफआई कर रहे हैं, सीआईटीयू कर रहे हैं, किसान सभा कर रहे हैं, लेकिन ये सबसे आखिर में हमें हमारी क्रांतिकारी पार्टी बांधनी होगी और उसके बिना कोई मतलब नहीं है। ये कॉमरेड महेंद्र सिंह का जो रूप था, ये जो खासियतें थी, मुझे लगता है कि ये मुंबई के लिए, पूरे महाराष्ट्र के लिए, पूरे देश के लिए उनका जाना ये बहुत ही हमारे सब के लिए दर्द की बात है, बहुत बड़े नुकसान की बात है। लेकिन इसके ऊपर भी कॉमरेड महेंद्र सिंह के काम पर, उनके जीवन के आदर्शों को लेकर अगर हम उस प्रकार से हम सब महेंद्र सिंह के कुछ गुण हमारे सब में, हमारे हरेक में लाने का प्रयास करेंगे और प्रैक्टिस में अगर दिखाएंगे, तो मुझे लगता है कॉमरेड महेंद्र सिंह को वो सही माने में हमारी श्रद्धांजलि होगी। इतना ही कहते हुए, और जैसे हम सावित्री दीदी से परसों दो दिन पहले मिले थे, हमने उनको कहा था कि कॉमरेड महेंद्र सिंह के ऊपर जो जीवन मार्ग का इशू जो स्पेशल लिया है और उसके बाद पूरे महाराष्ट्र में उनके लिए जो शोक सभा की, आप सभी की तरफ से सावित्री ताई को ये जीवन मार्ग के दोनों अंक मैं आप सभी के ओर से पेश करना चाहता हूँ। धन्यवाद। कॉमरेड महेंद्र सिंह को आखिरी लाल सलाम। अध्यक्ष की अनुमति से मैं अब मार्क्सवादी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी के, हमारे पार्टी के महासचिव कॉमरेड सीताराम जी से अनुरोध करता हूँ कि वो की बात इस सभा में रखें।
रेलवे स्टेशन चले हैं। हम कहते थे कॉमरेड ऑफ महाराष्ट्र के अंदर कॉमरेड गांधीकर, कॉमरेड शांतरी, कॉमरेड जितने भी जिनको पढ़कर प्रेरणा लेकर हम बड़े थे कम्युनिस्ट बने, आपके वहां कहते नहीं ये जिम्मेदारी है कि चंद्र से कॉलेज का सदस्य आ रहे तो हमें आना है, तो उनसे शर्मिंदा कर रहे होंगे तो सिंह को भेज दिया भैया स्पीक कर रहे तो आप मत आइए। और उस तरीके से गवर्नमेंट जब तक को जिम्मेदारी दिखाई, अब तक आज जब से हम दिल्ली के लिए एयरपोर्ट के लिए निकले या नहीं निकले के फोन से लेकर मुंबई पहुंचने के बाद या नहीं, एक 12 टेलीफोन आपके हो रहे इतना ख्याल रखते थे वो, और ये सिर्फ हमारे साथ नहीं सबके साथ पूरी पार्टी के साथ, और ये उनका एक महाकवि उनकी योगदान क्या रही, क्या क्या उन्होंने किया, ये सब आपसे सुना और सुनोगी, मैं उन बातों पे नहीं जाना चाहता, सिर्फ ये है कि एक आपकी चरित्र का एक ताकत होता है, स्ट्रेंथ ऑफ कैरेक्टर जो है, और वो बहुत ही कम कॉमरेड में होती है, लेकिन सिंह एक ऐसे कॉमरेड थे जिनके अंदर उस चरित्र का एक ताकत जो है कभी चरित्र को जीवित नहीं हुई थी कभी भी किसी भी परिस्थिति में, और ये एक बहुत ही एक महान शब्द है। मेरे याद है उन दिनों में बहुत बड़ी चर्चा चलती थी मराठी और नॉन मराठी के लोगों के बीच, शिवसेना का नारा उन दिनों में ये होता था बजाओ कुंगी और भगाओ लूंगी, और नॉन मराठी लोगों के ऊपर जो मानसिक जो ये बोझ बनती थी और उस समय हमले की ये बातें जब उठती थी बिना कोई संकोच के बिना कोई डर के, डर के मामले में मैं तो उनको डरते हुए कभी देखा ही नहीं, वो जो चरित्र का जो ताकत था महेंद्र सिंह वो एक उन्हें प्रेरणा होनी चाहिए हम सबके, और एकमात्र साथी जिनके ऊपर आंख बंद करके पैसे दे दें और अगले दिन उसका पूरा अकाउंट आपके चिल्लर के साथ वो वापस जो मिल जाता था, ये एक चरित्र का ही ताकत थी। ये बात आज के दिन ऐसे कॉमरेडों की कोई कमी है, और ये बहुत ही गलत समय है जब कॉमरेड नरेंद्र सिंह को हमें छोड़ कर जाना पड़ा। कोविड जब उनको हो गई थी कोविड की शिकार हो गए टेलीफोन से बात होते समय में उनको हंसी मजाक में उनके मुंह को हमें बहलाने के लिए मैं उनसे कह रहा था फोन पे, अरे सिंह हम लोग आए इस आंदोलन में जान देने क्रांति के लिए, हम क्रांति के लिए शहीद हो सकते हैं लेकिन ऐसे पिता ने जो हमें नजर भी नहीं आता इतने छोटे हैं क्या हमारी जान उसके लिए जाए, ये मंजूर नहीं, अगर यह लग गया आपको तो इसको लड़ना है निकलना है इससे बाहर, लेकिन अब खैर जो भी हुआ नजरअंदाज किए ये क्या हुआ उसका असर था जो भी था जो हुआ सो हुआ, और एक बहुत बड़ा शॉक के लिए लगा, लेकिन ऐसे समय पर वो आना इसलिए मतलब शौक नहीं क्योंकि हो क्या रहा है आज जो मुल्क में जो हो रहा था सिंह जैसे साथियों की जरूरत इसलिए है क्योंकि ये कोई एक पहलू का संघर्ष नहीं चल रहा है, ये नए निजीकरण हो रही है और हमारे मजदूरों और उनके आंदोलन के ऊपर उसको कुचला जा रहा है, उनके अधिकारों को हटाया जा रहा है, बिल्कुल हो रहा है, दूसरे तरफ से अपने किसानों को अपनी खेती की व्यवस्था को उसको ध्वस्त करके उसकी भी हमें टोटली उसको भी कॉपरेट करके बड़े बड़े कंपनी को सौंपना ताकि हमारे किसान की भी बर्बाद हो अपने अन्नदाता भी बर्बाद हो, वो भी हो रहा है, देश के अंदर अपने मुलाजिमों पे अपने कर्मचारियों के ऊपर अब बीए बढ़ा दी उन्होंने घोषणा कर दिया 3 किस्त, लेकिन कह रहे हैं वो किस्त देंगे नहीं, वो रेट बढ़ाया करके आगे वाले दिनों में देंगे उस रेट पर,
यानी खा लिया वो 18 महीने के पैसे सरकार बैंकों की लूट चल रही है। नए नए मंत्रिमंडल में मंत्रियां बन रहे हैं कोऑपरेटिव सेक्टर के लिए ताकि पब्लिक सेक्टर की बैंक को लूट लिया, अब बचा हुआ है कोऑपरेटिव बैंक आपके, अब उसको भी लूटो, उसके लिए केंद्रीय कानून थे। यानी देश की संपत्ति की लूट नंगा नाच उसका जो चल रहा, मजदूर वर्ग के अधिकारों के ऊपर जो सदियों सालों से बड़े बड़े संघर्षों के आधार पर ये अधिकार प्राप्त किए उन सबको रद्द किया जा रहा है। खेती की बर्बादी में किसानों को रद्द किया जा रहा है, मध्यम वर्ग की बर्बादी। ये कोविड की महामारी में कल ही एक आंकड़े आए हैं, सरकार से ज्यादा पैसे लोगों ने अपनी बचत से खर्च की इस कोविड की बीमारी से बचने के, यानी 2/3 सरकार का खर्चा है तो पूरा खर्चा जो है लोगों की है उसके मुकाबले 100 रुपए अगर लोगों ने खर्च किया अपने आप को बचाने के लिए तो सरकार ने खर्च किया 60 रुपए। अब ये इस तरीके की यानी महामारी से भी वो भरोसा भी पूरा करने के लिए तैयार नहीं और पूरी तरीके से अपने देश के अंदर अपने स्तंभ जो बुनियादी स्तंभ है वहां पे संविधान के ये 400 स्तंभों के ऊपर हमला हो रहा है। जनता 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 के अधिकारों की अपने देश की आर्थिक आत्मनिर्भरता की अपने देश के अंदर सामाजिक न्याय के लिए दलितों के ऊपर अत्याचार महिलाओं के ऊपर अत्याचार जिस तरीके से बढ़ते जा रहे हैं और अपने देश के अंदर संघीयवाद के सवाल को लेकर यानी राज्यों को राज्य सरकारों को एक वाकई ऐसा हमला कि राज्यों के कोई अधिकार नहीं रहेंगे सब कुछ केंद्र के हाथ में है और ये सब करना है तो लोगों की मानसिकता को बदलना है। जो सिंह स्पष्ट रूप से समझता था कहता था कांग्रेस इसके बारे में कुछ करिए इसके बारे में कुछ करिए इंटेलेक्चुअल अफसरों को बुलाइए क्या मतलब वो ये वैज्ञानिक जो आधार है सोचने का उसको खत्म कर दो। भूत प्रेत और अंधविश्वास उसके रास्ते पे लोगों को ढकेलो तब कोई सवाल नहीं उठाएगा और ऐसी ही मानसिकता चाहिए लोगों के अंदर जो उनके लिए फायदा मिले यानी अपने शिक्षा व्यवस्था के ऊपर हमला और साथ ही साथ जो भी उनका विरोध करता है उसको यूएपीए एनएसए आपको जेल में डालो। आप ये जासूसी की भी मामला निकलाए आज पहले से इसका और इस तरीके से जासूसी करने वाले जिन देशों में ये विवाद वो भर आए इसराइल से ये जासूसी का स्पाईवेयर है पहले से इसराइली सरकार इंक्वायरी ऑर्डर करती है फ्रांस की सरकार इंक्वायरी ऑर्डर करती है लेकिन मोदी साहब तो यहां पे कहते हैं बिल्कुल कुछ नहीं हुआ पार्लियामेंट के अंदर लोग हैं इतना खुलेआम झूठ बोला लेकिन बस वो झूठ के साथ वो समझते कि वो चला लेगा। अब इसके इसका सामना करना अगर इसका सामना करना है आज विरोध करना है तो आपको उस चरित्र की ताकत की जरूरत है जो सिंह ने अगर इन सब चीजों के सामूहिक तरीके से इसका ना सिर्फ विरोध करना है भाषणों के द्वारा नहीं लेकिन लोगों को लाभ कर इस कोविड प्रोटोकॉल के चलते हुए इस सीमाओं में आज ये जरूरी है कि लोगों के अंदर ये भावनाओं को इस आंदोलन को और मजबूत करना वही होगी शहीद श्रद्धांजलि कॉमरेड महेंद्र सिंह की। तो आज मैं आज के लिए जल्दबाजी तौर पर रह नहीं सकता दिल्ली के अंदर यानी 22 साल का मतलब क्या है हम साथ साथ पड़े हुए हैं साथ साथ मतलब चिंता बड़ी है हमारी। अब ऐसे हालत में और इस समय जब उसकी बहुत जरूरत है उस समय उसका ना रहना एक बहुत भारी कमी है पार्टी के लिए सिर्फ आपके महाराष्ट्र के अंदर ही नहीं जैसे आपने सुना के नेता लोग और जाके उनका भी जो कहना कि ये सब हम सब के लिए सामान्य तरीके से ये एक बहुत बड़ा इसलिए आज
श्रद्धांजलि अर्पित करने का मतलब पुनर्संकल्प लेना, कमरेड सिंह को याद करने का मतलब अपनी संकल्प को और उसकी ताकत को पुनर्संकल्प को और मजबूत करना कि आज जो हमले आ रहे हैं इस भारत को ध्वस्त करने के लिए। नए नए इमारतें बनती है दिल्ली में, मोदी साहब अपना मोदी नगर बना है और वो कहते हैं कि अंग्रेज आया तो वो अपना नई दिल्ली बनाए, मुगल शाहजहां आया तो शाहजहां अपना पार बनाया लाल किला वगैरह, लेकिन मोदी साहब आए तो हमारी दिल्ली, मोदी साहब की दिल्ली जो है वो बन रही है। आप दिल्ली में अगर आओगे तो देखिए सब कुछ ध्वस्त कर चुके हैं, आपके राजपथ पे पार्लियामेंट के पास नए नए इमारतें मोदी साहब की। कोई भी पुराना शहंशाह जो बसा हुआ शहर है उसको बर्बाद करके अपना शहर नहीं बना, अलग जगह पर अपना शहर बसाता है। ये मोदी यह है पहला जो बना बना शहर को ध्वस्त करते, क्योंकि वो इतिहास नहीं होने थे, इतिहास ये ही बनाएंगे। और भारत की आजादी के 75वें साल लेने तक अगले साल तक वो चाहते थे ये नए इमारतें बने और अपनी संवैधानिक भारत का गणराज्य का 75वें साल जब होगा 1925 में जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का आरएसएस का की वो शताब्दी होगी, उस समय तक ये घोषणा करना है ये धर्मनिरपेक्ष जनतंत्र का गणराज्य जो भारत है, इस संविधान के ऊपर जो रचा हुआ ये भारत है वो भारत अब खत्म है। और आरएसएस की व्यू के हिसाब से जो एक कट्टर हिंसा भर फांसीवादी हिंदुत्व राष्ट्र का निर्माण और घोषणा है उसने 20-25 करने की ये है उसका पूरा का पूरा चाहिए। अब इससे बचाकर अपने भारत को अगर बचाना है हमसे, हम चाहते हैं भारत को बदले की बेहतर भारत, वो चाहते हैं भारत को ध्वस्त करें और अपने भूत के अंधेरे में जाए, हम चाहते हैं भविष्य के उजाले में जाए। ये है टकराव और इस टकराव में अगर उसका सामना करना है तो सिंधे हो जाए तो आइए हमारे साथ हम सब नई तरह प्रतिक्रिया है हमारे संकल्प को और मजबूत करें और इसी यही है मतलब कमरेड सिंह को श्रद्धांजलि अर्पित करने का सही मतलब। और इसलिए मेरे साथ साथ उनको हम सब लोग बिल्कुल लाल सलाम मिले कमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम लाल सलाम लाल सलाम कमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम लाल सलाम लाल सलाम कमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम लाल सलाम लाल सलाम कमरेड महेंद्र सिंह अमर रहे अमर रहे अमर रहे। यानंतर अध्यक्षांच्या वतीने भारतीय राष्ट्रीय काँग्रेसचे नेते खासदार हुसेन दलवाई यांना मी आमंत्रित करत आहे की त्यांनी या सभेमध्ये आपले विचार हुसेन दलवाई जो पिछड़ा हुआ है जो कष्ट
करने वाला है, जो मजदूर है उसके लिए हमेशा लड़ते रहे। वो फिर ऑर्गेनाइज सेक्टर में रहने वाला मजदूर होने दो या अनऑर्गेनाइज सेक्टर का मजदूर होने दो, महेंद्र सिंह हमेशा उसकी बात को लेते हमेशा लड़ते। कांग्रेस धवले साहब ने बराबर कहा कि वो कहते थे कि हमेशा अपने दुश्मन के बारे में एक कौन प्रकोप दुश्मन के बारे में द्वेष भावना इसलिए है कि इस आदमी की लड़ने में कुछ जिद लगती है, तो जिद की वजह से ही आपके लड़ सकते। आज के हालात कॉमरेड मिथुरी साहब ने बहुत अच्छी तरह से बताई कि आज की लड़ाई मेरे ख्याल से आजादी के बाद सबसे अगर कठिन लड़ाई अगर होगी मेरे ख्याल से इमरजेंसी के वक्त से भी ज्यादा कठिन। इसका मतलब ये मैंने नहीं सोचता कि मैं इमरजेंसी का समर्थन करता हूँ, बिल्कुल नहीं करता, लेकिन इमरजेंसी डिक्लेयर करे बिना इमरजेंसी के हालात आज पैदा हो गई है। और 1950 में जो सपना उन्होंने देखा वो सपना प्रत्यक्ष में लाने के लिए बहुत ही कदम उन्होंने बढ़ाए, ये ध्यान में हम लोगों ने रखना चाहिए। कांग्रेस साहब एक बात मुझे हमेशा थोड़ी सी लगती है, शायद मैं गलत होगा, कि किसानों का आंदोलन आज इतने दिन से चला और पूरे देश में एक वातावरण किसानों में जरूर हुआ, लेकिन मजदूरों के 44 कानून बदल के 4 कानून बनाने का जो कोशिश चली है और मजदूरों को यहाँ कॉन्ट्रैक्ट लेबर पे उसको उसके पास से कष्ट लेने की जो सोच हो रही है उसके बारे में जिस तरह से लड़ाई होनी चाहिए वो होती नहीं। किसानों की लड़ाई अलग तरह से रहती है। अगर मजदूर ये सवाल के ऊपर रास्ते पे आएगा तो ये सरकार चलने में, लेकिन आज कुछ हुआ नहीं ऐसा मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन सही माने में जो लड़ाई होनी चाहिए थी और होना चाहिए वो होने लगे। मेरे ख्याल से महेंद्र सिंह जी के ऊपर अगर उनके लिए श्रद्धांजलि देना है तो बोल रहे थे क्योंकि आज 94% हमारा लेबर अनऑर्गेनाइज है, उनको लेके ये लड़ाई होना बहुत जरूरी है। ये लड़ाई अगर होगी वही सही माने में हम लोग कुछ कदम आगे जाने का कोशिश करेंगे, नहीं तो 2024 में क्या होगा मुझे मालूम नहीं, सारे दल इकट्ठा आएंगे कि नहीं मालूम नहीं। इसमें केचुरी साहब बहुत बड़ा काम कर सकते हैं ऐसा मैं समझता हूँ, क्योंकि राज्यसभा में मैं उनके पीछे बैठता था और वो जब उठते थे बोलने के लिए तो सारे हाउस को ऐसा लगता था शायद बीजेपी के लोगों को छोड़ के कि कहां न कहां हमारी आवाज है, ये आवाज आप कहां न कहां सब लोगों को इकट्ठा करने की बात कर सकेंगे, ये होना चाहिए। और कांग्रेस महेंद्र सिंह जी को आदरांजलि देना है कि उन्हें 2024 में ये जो फासिदों के खिलाफ की लड़ाई पूरी तरह से आगे बढ़ाने का काम हम लोग कर पाएंगे ऐसा मुझे लगता है। मैं भी उनको आदरांजलि देता हूँ और एक बार मैं भी घोषणा देता हूँ, कॉमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम। धन्यवाद। यानंतर पक्षाच्या केंद्रीय कमिटीच्या सदस्य आणि अखिल भारतीय जिल्हा निर्मला संघटनेच्या राष्ट्रीय सरचिटणीस
कॉम्रेड मरियम ढवळे यांनी आपले विचार या सभेत मांडावे अशी त्यांना विनंती करण्यात येत आहे. हम लोग आज मुंबई में ये मीटिंग ले रहे हैं और इस मीटिंग में कॉमरेड सिंह हमारे स्टेज पे नहीं है. ये बहुत वेदना देने वाली बात है. अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति की तरफ से उनको श्रद्धांजलि देते वक्त उनकी कमी महिला समिति को तो बहुत ही महसूस होगी, क्योंकि ये कॉमरेड थे जिनके पास महिला समिति के कई कार्यकर्ता कई लीडर जाकर अपनी तकलीफों के बारे में बहुत स्पष्ट तरीके से बात कर सकते थे. कॉमरेड सिंह हमेशा उनके सवाल को समझकर उसमें से रास्ता कैसे निकालना, उसमें से आगे कैसे बढ़ना, बहुत बारीकी से समझकर वो बड़े करते थे. हम सब जानते हैं कि आज का जो माहौल है उसके अंदर औरतों के ऊपर क्या बीत रही है. ये पूरा कोरोना का जो महामारी हुआ उसके अंदर औरतों की जिस स्थिति हुई और आज जो कानूने बन रहे हैं, हिंसा जो बढ़ रही है, उन सब का मुकाबला करने के लिए नीचे के तबके के अंदर जो संगठन बननी चाहिए वो संगठन के जरिए ही मुकाबला हो सकता है. ये स्पष्ट जो एक कम्युनिस्ट पार्टी का काम का तरीका है वो हमारी महिला समिति के कार्यकर्ताओं को बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं. कॉमरेड सिंह के बारे में यहाँ पे कई लोगों ने कहा, हम सब जब मूवमेंट के अंदर आते हैं साथियों, हमारे सामने जो हमारे लीडरान है, हम सभी से हमारे साथ में काम करने वाले जो लोग हैं उन सब से हम कुछ न कुछ सीखते हैं. सीखना चाहिए, सब में कुछ सीखने लायक होता है. कॉमरेड सिंह से ये बात हमारी सभी महिलाओं ने जो कॉमरेड मिलिंद ने यहाँ पे कहा, सही कहा, महिलाएं इतनी बड़ी तादाद में यहाँ पे क्यों आई है, क्योंकि हर एक की जिंदगी को कॉमरेड सिंह ने छुआ है. हमने सीखा कि बिना थकने के, बिना थके हुए काम कैसे करना, अपने जो तत्व है उसके ऊपर कायम रहकर, क्योंकि औरतों की जिंदगी में साथियों बहुत ऐसे क्षण आते हैं क्योंकि पूरी पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभाते कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर भी कार्यकर्ता रहना, काम करना, जिम्मेदारी निभानी कोई औरत के लिए आसान बात नहीं होती है. लेकिन कॉमरेड सिंह से ये हमने सीखा कि कुछ भी हो अगर जिम्मेदारी ली है तो उसको निभानी. हमारे सभी तकलीफों के अंदर से हमें ही रास्ता निकालना है और जिम्मेदारी पूरा करना है. इसलिए यहाँ पर इतनी सारी महिलाएं मौजूद हैं. आगे के दिनों में महिला समिति के जो साथी हैं यहाँ पर वो जरूर कोशिश करेंगे कि कॉमरेड सिंह से हम लोग जो सीखे, हमारे तत्व के ऊपर कभी समझौता नहीं करना. कॉमरेड सिंह बहुत कम बोलते थे लेकिन जब भी बोलते थे एकदम सही बोलते थे और मतलब अपने विचार हर बार देते रहना ये उनके चरित्र में नहीं था, वो उनका कैरेक्टर नहीं था. बहुत शांति से सुनते थे, बाद में वो बोलते थे और जो भी बोलते थे वो सही बोलते थे. इसलिए हम लोग हमेशा निश्चिंत रहते थे कि कॉमरेड सिंह जो बोलेंगे वो सही बोलेंगे और इस हिसाब से पार्टी के अंदर भूमिका लेने में मदद होगी. इसलिए हमारे तत्वों के साथ कभी समझौता नहीं करना. हम एक पूंजीवादी सरंजामी सोच के व्यवस्था में रहते हैं, बहुत सारी मजबूरियां
नजर ना दी जाती है हमारे ऊपर, यहाँ पे समझौता कर लो, वहां समझौता कर लो। कॉमरेड सिंह ने हमें सिखाया अपने प्रिंसिपल्स पे, अपने तत्वों पे कभी समझौता मत करो। ये है एक मार्क्सवादी कम्युनिस्ट होने का चरित्र। हम सब कोशिश करेंगे और जो अंत में ये गाना यहाँ पर बजाया गया, लाल झंडा लेकर कॉमरेड आगे बढ़ते जाएंगे, तुम नहीं रहे इसका गम है पर फिर भी लड़ते जाएंगे। हमारे नेता ने कम्युनिस्ट की तरह मंजूरी ने यहाँ पर जो हमारे सामने आगे के दिनों में जो चुनौतियां है, उस चुनौतियों का मुकाबला हम जरूर करेंगे। कॉमरेड सिंह की जो विरासत है, उस विरासत को आगे लेके जाकर इस देश के अंदर जो हुकुमशाही या जो अपनी मनमानी फांसीवादी तरीका हमारे सिरों पर लादने की कोशिश कर रहे हैं, हम कतई उन्हें जीतने नहीं देंगे। इस विश्वास, इस जिद, इस संकल्प के साथ कॉमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम देते हुए सावित्री दीदी और उनके परिवार के दुख के हम साथ हैं। लेकिन सावित्री दीदी को हमने बताएंगे कि सावित्री दीदी, आपकी जिंदगी में शायद जो क्षण आपको कॉमरेड सिंह के साथ मिलने चलते थे और नहीं मिले, वो हम सबको मिले। इसलिए हम सब एक ही परिवार के हम भाग हैं, आपके साथ रिश्ता हमेशा बना रहेगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं प्रार्थना खत्म करती हूँ। कॉमरेड सिंह को लाल सलाम, कॉमरेड सिंह अमर रहे, इनकलाब जिंदाबाद। ये जो आदरांजलि सभा है पार्टी की मुंबई कमेटी ने आयोजित की है, इस सभा में कॉमरेड महेंद्र सिंह के केंद्रीय कमेटी के तमाम सहकारी यहाँ मौजूद हैं, आए हैं, वो खास करके हमारे पार्टी के महासचिव भी इस सभा के लिए आए हैं। लेकिन कॉमरेड सिंह की अंत्यात्मा में हमारे मुंबई कमेटी के कई कॉमरेड्स को आंसू बहाते हुए हमने देखा, और जब उन्होंने कहा कि सभा में हम भी अपनी यादों को सबके सामने रखना चाहते हैं, यादों को तरोताजा करना चाहते हैं, तो मैं उनके अधिकार से उनको ये वंचित नहीं कर पाया। अभी हमारे मुंबई के भी कॉमरेड्स को आपके सामने बात रखी है। मैं सबसे पहले कॉमरेड डॉक्टर मोंटेरो, जो पार्टी के मुंबई कमेटी के भी सदस्य हैं, राज्य कमेटी के भी सदस्य हैं, सीआईटी के राज्य सचिव हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि वो अपने विचार के अध्यक्ष के अंदर से कॉमरेड डॉक्टर मोंटेरो। महेंद्र सिंह
यांचे कामगार राजकीय चळवळीतील योगदान लक्षणीय होते. महेंद्र सिंग मार्क्सवादी विचारावर निष्ठा ठेवून सबंध आयुष्यभर कामगार कष्टकऱ्यांच्या शोषणाविरुद्ध संघर्षरत राहिले. सामाजिक भेदभाव आणि आर्थिक शोषणापासून मुक्त समतेवर आधारलेला समाज प्रस्थापित व्हावा हे स्वप्न त्यांनी सतत उराशी बाळगले. किंबहुना ते स्वप्न प्रत्यक्षात साकारण्यासाठी त्यांनी आपले सबंध आयुष्य खर्ची केले. जातीवादी व धर्मांध शक्तींच्या विरोधात त्यांनी आयुष्यभर संघर्ष केला पण कुठलाही तडजोड केली नाही. स्वातंत्र्य, समता, समाजवाद यावर त्यांची प्रचंड निष्ठा होती. धर्मनिरपेक्ष भारत आणि राष्ट्रीय एकात्मता हे विचार उराशी बाळगून ते सतत कार्यरत राहिले. संकुचित विचारांनी त्यांनी कधीही थारा दिला नाही. संघटित व असंघटित कामगारांसाठी काम करणाऱ्या अनेक मुलींचे त्यांनी नेतृत्व केले व प्रत्यक्ष लढ्यामध्ये सहभाग केला. वर्गाला तीव्र करण्यासाठी सातत्याने त्यांनी प्रयत्न केला. परिणामी मालक वर्गाने त्यांच्यावर जीव घेणे हल्ले होते परंतु ते कधीही कोणाकडे घाबरले नाही. मालक वर्ग, पोलीस यंत्रणा, शासन, गुंड या सर्वांच्या विरोधामध्ये त्यांनी प्रकर्षाने पृथकपणे श्रमिकांच्या न्यायासाठी संघर्ष केला. त्याबरोबरच मार्क्सवादी काँग्रेस पक्षाचे ज्येष्ठ नेते म्हणून संघटना बांधणी यांनी विशेष लक्ष केंद्रित केले. पक्षाचे केंद्रीय कमिटी, राज्य कमिटी, मुंबई जिल्हा कमिटी किंवा प्रत्येक पक्ष शाखेशी त्यांचे जिवंत संबंध होते. ते स्वतः प्रत्येक शाखेला हजर राहून पक्ष सभासदांना मार्गदर्शन करीत असत. अशा पद्धतीने प्रत्यक्ष सभासदांमध्ये जाऊन काम करणारा पक्ष नेता वेगळाच आहे. महेंद्र सिंग यांनी सामाजिक भेदभाव आणि कुटुंबाच्या विरुद्ध सातत्याने संघर्ष केला. दलित, आदिवासी, अल्पसंख्याक यांच्यावर होत असलेल्या भेदभावाविरुद्ध आणि अत्याचार विरुद्ध होणाऱ्या प्रत्येक लढाईमध्ये त्यांनी प्रत्यक्ष भागीदारी केली. महेंद्र सिंग हे अत्यंत सचोटीचे, प्रामाणिक व पारदर्शी जीवन जगणारे श्रमिकांचे नेते होते. त्यांची साधी राणी हे आपण सर्वांनीच पाहिले आहे. ते अत्यंत प्रेमळ होते परंतु शिस्तीबाबत अत्यंत कठोरही होते. त्यामुळे त्यांच्या अस्तित्वाचा एक दरार होता. सबंध आयुष्यभर निस्वार्थीपणे केलेल्या कामामध्ये व शेकडो संघर्षामध्ये उतरून सामान्याला न्याय देण्यामध्ये त्याच्याबद्दल कार्यकर्त्यांमध्ये आणि जनतेमध्ये आदर होता. सीटूला महेंद्र सिंग सातत्याने मार्गदर्शन करत असत, उडीवा दाखवून देत व बहुमोल सूचना करीत असत. अत्यंत अनुभवी ज्येष्ठ असा मार्गदर्शक त्यांच्या निधनामुळे यापुढे आम्हाला उपलब्ध होणार नाही. कॉमरेड महेंद्र सिंग यांच्या निधनाने आपण सर्वजण दुःखी आहोत व आपण काही गमावले आहे. परंतु याही परिस्थितीत आपणास एकत्र येऊन श्रमिकांच्या आणि जनतेच्या साठी शोषणमुक्त समाज प्रस्थापित करता यावा यासाठी करावयाच्या संघर्षामध्ये अधिक भागीदारी करावी लागेल व त्यांची पोकळी भरून काढावी लागेल. असे करणं हेच खऱ्या अर्थाने पंडित महेंद्र सिंग या श्रद्धांजली असेल. मी अखिल भारतीय सीआयटीयूच्या वतीने महेंद्र सिंग या भावपूर्वक आदरांजली अर्पण करतो व खेच लाल सलाम करतो. कॉम्रेड महेंद्र सिंग लाल सलाम. कॉम्रेड महेंद्र सिंग अमर रहे. डॉक्टर डी एल कराड राष्ट्रीय उपाध्यक्ष व राज्य अध्यक्ष सीआयटीयू. कॉम्रेड सर, मैं भी कुछ चंद शब्द यहाँ पर रखना चाहूंगा. कॉम्रेड महेंद्र सिंह, हम सभी जो यहाँ पर इस मीटिंग में आए हैं, हम सभी को एक बहुत ही पर्सनल तरीके से उन्होंने स्पर्श किया है क्योंकि उनके 50 साल के जो राजनीतिक जीवन था उसमें उन्होंने हरेक संगठन को मदद किया, हर एक शाखा से उनका प्रत्यक्ष संपर्क रहा और
खास करके सीआईटीयू के महाराष्ट्र में और मुंबई में बनाने में उनका बहुत बड़ा योगदान था। शुरू से सीआईटीयू पर हमलाए शिवसेना की तरफ से, गुंडों की तरफ से हुआ करते थे, मगर ये सारे गुंडों का सामना करते हुए काफी बड़ा हमला कांग्रेस महेंद्र सिंह भी हुआ और कांग्रेस भी हुआ, जैसे कांग्रेस सईद अहमद, कांग्रेस माइकल लुइस औरंगाबाद में, कांग्रेस उद्धव भवंकर, मगर ये सब का सामना करते हुए सीआईटीयू संगठन एक मजबूत संगठन के रूप में मुंबई में उन्होंने खड़ा की। और सिर्फ संगठन उन्होंने खड़ा नहीं किया, मगर साथ साथ में उन्होंने कार्यकर्ताओं को भी उन्होंने बनाया है। कमरेड्स बोलने के लिए वैसे बहुत सारे होते हैं, समय की कमी है, मैं इतना ही कहूंगा कि कॉमरेड महेंद्र सिंह में कई गुण थे, उनकी भावनी जो है उसका मुझे यहां पर प्रदान करना है। वैसे वो गढ़वाल में थे और आपको पता है कि गढ़वाल का बहुत पुराना कलंक है भावनी का, साथ ही चंद्र सिंह गढ़वाली वो भी हमारे राष्ट्रीय आंदोलन का एक बहुत बड़ा नेता थे। और वो सारे गुण जो चंद्र सिंह गढ़वाली में थे वो हम कॉमरेड महेंद्र सिंह भी नाम देते हैं, वो त्याग साम्राज्यवाद के खिलाफ लड़ने की तैयारी, विषमता के खिलाफ लड़ने की तैयारी और आखिर में मार्क्सवाद से संपर्क करना, वो जो परंपरा है वो परंपरा कॉमरेड महेंद्र सिंह ने हमारे भारत के मुंबई के पार्टी में हमको देकर पाए। आखिरी दिन कॉमरेड राजू को भी यहां पर बैठे हैं और 26 जून को जो एक आंदोलन हुआ और उस दिन एक शिष्टमंडल महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को मिलने गए थे। कोश्यारी भी गढ़वाल के थे, वो भी गढ़वाल के मुख्यमंत्री रहे थे। तो जब महेंद्र सिंह ने वहां पर बात रखी कि हम यहां पर किसानों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है, मजदूरों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा है और इस देश के एक अघोषित इमरजेंसी लाने का जो प्रयास हो रहा है, जैसे महेंद्र सिंह ने बात शुरू की तो शायद कोश्यारी ने सोचा कि नहीं डर जाऊंगा और उन्होंने इमरजेंसी का नाम सुनते हुए वो वहां पर एक भाषण शुरू किए और बताया कि कैसे वो खुद इमरजेंसी में 19 महीने जेल में थे। जाते जाते उन्होंने बोला कि कांग्रेस जो है उनको बहुत होशियार समझते हैं। तो ये सुनने के बाद में अमित महेंद्र सिंह सब उनके लिया और उसके बाद में जो महेंद्र सिंह ने भगत सिंह कोश्यारी का होशियारी जो है जो वहां पर बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में निकाला और जिस तरह से उन्होंने वहां पर भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की हुकुमशाही के बारे में वहां पर वर्णन किया, किस तरह से सीएए का वहां पर उन्होंने वहां पर पूरा पर्दाफाश किया, ये बात सुन के भगत सिंह कोश्यारी वहां से भागते चले और शायद उन्होंने ये सोचा होगा कि कभी कांग्रेस के लाभ निकलना नहीं चाहिए और खास करके गढ़वाली कांग्रेस के लाभ निकलना नहीं चाहिए। कॉमरेड महेंद्र सिंह ने जरूर हमको छोड़ के गए मगर उन्होंने अंधेरी से करने और अपने मुंबई में एक कार्यकर्ता का एक संच जो है तैयार करके वो चले गए और हम सभी के ऊपर वो जिम्मेदारी है क्योंकि अब देश में एक तरफ से आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार का अमित शाह का कोशिश चल रहा है एक हुकूमशाही का एक अघोषित इमरजेंसी लादने का, सभी को कानून की गलत इस्तेमाल करते हुए जेल में बंद करने का और सभी को जो है एक संकुचित इस देश में लोकशाही को संकुचित करने का जो कोशिश चल रहा है, मगर इसी के साथ में एक लड़ाई भी सत्य का हो रहा है।
चाहे वो छात्र हो, चाहे वो प्राध्यापक हो, किसानों का जो लड़ाई है वो अभूतपूर्व है, मजदूरों की लड़ाई जो है वो भी बड़ी तेजी के साथ बढ़ रहा है और उनके कोशिश चल रहा है लोकशाही को संकुचित करने के लिए, उसको भूत और जवाब देते हुए लोकशाही को विस्तारित करने का और वो लोकशाही आंदोलन का जो क्षेत्र है उसको सुरक्षित रखते हुए उसको बढ़ाने का कोशिश चल रहा है। मैं समझता हूँ कि ऐसे समय पर कॉमरेड महेंद्र सिंह के नेतृत्व की बहुत जरूरत थी, बहुत जरूरत थी। और ऐसे नेता थे जिनका हर एक जन संगठन से संबंध था, वैचारिक दृष्टि से पूरी तरह से बहुत ही परिपक्व थे, मगर उन्होंने जो हमें एक मिसाल देकर के वो आगे बढ़े हैं, एक तरह का एक दिशा सूचक जो है, एक कंपास उन्होंने उनके जीवन से हमें दिया है, हम सारे कार्यकर्ते जो है उस कंपास को हाथ में लेकर और हमारे महेंद्र सिंह उदाहरण जो है उसको ध्यान में रखते हुए नजर में रखते हुए हम ये जो हमला हो गया है उसको मुंहतोड़ जवाब दे देंगे, इस देश की लोकशाही को और भी मजबूत करेंगे। कॉमरेड महेंद्र सिंह को श्रद्धांजलि मिलना यही सही तरीका होगा और हम सभी लोगों को जिम्मेदारी है यही कहते हुए कॉमरेड महेंद्र सिंह लाल सलाम, कॉमरेड महेंद्र सिंह अमर रहे। कॉमरेड सावित्री को भी मैं पूरे मुंबई के CIO और महाराष्ट्र के CIO की तरफ से मैं जो है उनके जो भी हम शामिल है आपके साथ में है, आपके साथ में रहेंगे, ये कहते हुए मैं आपसे इजाजत देता हूँ उनके नाम सुनना। यानंतर पक्षाचे आमदार कॉमरेड विनोद निकोले यांनी या सभेत संबोधित करावे अशी मी त्यांना विनंती करतो। कॉमरेड विनोद निकोले यांच्यानंतर पक्षाच्या चालू विरोधचे सभासद कॉमरेड विनोद बसू हे आम्हाला संबोधित करत आहे, कृपया या सभेमध्ये सर्वांनी उपस्थित राहावं। सर्वजण कॉमरेड महेंद्र सिंग यांना श्रद्धांजली अर्पण करण्यासाठी त्यांचे धन्यवाद म्हणतो। म्हणजे कॉमरेड महेंद्र सिंग यांच्या निधनाची जेव्हा मला बातमी कळाली थोडा शॉक बसला की आपण कधी इथे थोड्या लवकर कॉमरेड महेंद्र सिंग आपल्या दुर्गती होतं नाही। खरं म्हणजे DYFI मध्ये काम करत असताना सुद्धा कॉमरेड महेंद्र सिंग यांचं मार्गदर्शन ते नेहमी हवं राहायचं, परंतु 2006 नंतर पालघर जिल्ह्यामध्ये जेव्हा मला सीएमची जबाबदारी दिली गेली त्याच्यानंतर कासवरम कॉमरेड बजाज ते सुद्धा रंगामध्ये नाही, परंतु त्यांचं मार्गदर्शन आणि त्याच्यानंतर कॉमरेड महेंद्र सिंग यांचं मार्गदर्शन आता पालघर जिल्ह्याला होतं। कॉमरेड आपल्या नेतृत्वाने इथे उल्लेख केलेला आहे की पक्षाची शिस्त त्या शिकायची असेल तर कॉमरेड महेंद्र सिंग यांच्या मुस्किल आणि खरंच आपण सर्व स्किल होत आहोत आपल्याला त्यांनी मार्गदर्शन नेहमी घेतलं। मुंबई पासून 2 तासाच्या अंतरावर पालघर जिल्हा आहे, पालघर जिल्ह्याला नेहमी मार्गदर्शन करण्यासाठी कॉमरेड महेंद्र सिंग यायचे। कामगार आघाडीमध्ये काम करत असताना, कामगारांच्या वाटाघाटी करत असताना कॉमरेड महेंद्र सिंग नेहमी पालघर जिल्ह्यामध्ये यायचे। अंबानी अदानी सारख्या कंपन्या यांच्या कंपन्या डाऊनमध्ये आहेत, तिथे आपल्या शेट शून्य नाही। आज बरेचसे कामगार त्यामध्ये डाऊन होऊन आलेले आहेत, त्यांना सुद्धा जेव्हा सोबत तेव्हा त्यांनी मला फोन दिला। खरं म्हणजे कॉमरेड महेंद्र सिंग यांच्या देव दिला आमच्या पालघर जिल्ह्याच्या बहुसंख्य कार्यकर्त्यांनी तयारी असून सरांनी तयारी केली होती। कॉमरेड मांगात आमच्या पालघर जिल्ह्याच्या उद्देशून मी बोललो की आपल्याला जावं लागेल, परंतु कॉमरेड असं बोलल्यानंतर त्यांना पण असा मेसेज आला
की तोपर्यंत आपल्याबद्दल पोचू शकणार नाही म्हणून त्या दिवशी आम्ही येऊ शकणार नाही कॉन्फरन्स केले ते गंभीर मला तुम्हाला त्यांना सांगितलं की आमची सभाची तयार होती परंतु तोपर्यंत आम्ही पोचू शकणार नाही. एक दिवस आता 5-6 दिवसापूर्वी एका कंपनी व्यवस्थापन अशी असं मला वाटतंय की कॉमरेड महेंद्र सिंग आज आपल्यामध्ये आहेत आताही आहेत असं वाटत कारण एका कंपनी व्यवस्थापनाने मला फोन केला की निकले साहेब आपल्याला कामगारांच्या पगारवाढीच्या संदर्भात वाटाघाटीसाठी आपल्याला पुढची तारीख घ्यायची आहे. मी सहज करून गेलो कॉमरेड की थांबायला आम्ही कॉमरेड महेंद्र सिंग ची तारीख घेऊन तुम्हाला सांगतो. त्या दिवशी सुद्धा तसं झालं आणि नंतर मी स्वतः विचार केला म्हणजे असं वाटत होतं की कॉमरेड महेंद्र सिंग आज येतील माझ्याबरोबर मीटिंग मधून राहतो नेहमी कोणताही कार्यक्रम असेल काय असेल कॉमरेड्स जे तरुण कार्यकर्ते आहेत त्यांना मी सांगू इच्छितो की जेव्हा आपण संघर्षामध्ये जेव्हा उतरतो किंवा रस्त्यामध्ये जेव्हा संघर्ष करतो त्या भांडवलशाही व्यवस्थेमध्ये जे आपल्यावर दडपण होतं त्या दडपशाही जेव्हा आपण संघर्ष करतो तेव्हा जे आपलं नेतृत्व असतो ते एक आपली हिंमत असते एक आपला आधार असतो. जे होईल ते होऊ द्या जाऊ द्या काय जेलमध्ये गेलो जाऊ आपलं नेतृत्व आपल्या पाठवतो. चार वर्षापूर्वी मला स्वतः सुद्धा हे सर्व नेतृत्व आंदोलन याच्या केसेस झाल्यानंतर 3 वर्षासाठी तडीपारचे आदेश काढले होते तिथल्या प्रांतांनी डेपुटी तिथे जर आपले काही कॉंग्रेस बसले तडीपार झाले माझ्याबरोबरचे त्यावेळेस सर्व कॉंग्रेस आम्ही सांगायचो जे होईल ते होईल जाऊ द्या बघूया आपलं नेतृत्व आहे आपल्याला योग्य दिले जात होईल कॉंग्रेस अशोक ठाकरे कॉंग्रेस नरेंद्र कॉंग्रेस मांगा कॉंग्रेस महेंद्र सिंग कॉंग्रेस नरसाहेब म्हणत आहेत ते नेतृत्व असतं त्याच्या आधारावर आपण तरुण कार्य करते आपण पुढे जात असतो आपण संघर्षाला भेटत असतो आणि एक मोठा मोर्चा देऊन ते सर्व नेतृत्व तिथे आलं होतं आणि तिथल्या अधिकाऱ्यांना सांगितलं की 2 महिन्याच्या आत त्या सर्व तडीपारच्या नोटीस आमच्या कार्यकर्त्यांना मागे घेतल्या पाहिजेत नाहीतर मग जे काय आंदोलन होतं त्याला तुम्ही फेस करण्यासाठी तयार नाही तेव्हा आम्ही नेतृत्वाने सांगितलं 2 महिन्याच्या आत त्या सर्व तडीपारच्या नोटीस मागे घेतल्या त्यावेळेस कॉम्रेड महेंद्र सिंग तिथे उपस्थित होते. कॉम्रेड महेंद्र सिंग गेल्यानंतर कॉम्रेड महेंद्र सिंगचा परिचय आपल्या पालघर जिल्ह्यामध्ये संपूर्ण राज्यामध्ये आहे परंतु पालघर जिल्ह्यामध्ये युनिट चालू होते कार्यकर्त्यामध्ये त्यांचा परिचय होता मला तुम्हाला कॉम्रेड महेंद्र सिंग म्हणून गेले त्यांचा आवाज किती श्रीक असायचा कॉम्रेड आपल्याला बोलत होते ते नेतृत्व परंतु आपल्या वक्त्याने सांगितलं आपल्या कॉम्रेडने सांगितलं आपल्या नेतृत्वाने सांगितलं की खरं सदर्जी की आपण तेव्हा त्यांना आपण अर्पण करू शकतो त्यांचं जे ध्येय जे उद्दिष्ट आहे त्याचा वेग आपण वाढवलं पाहिजे तिने त्याचा वेग वाढवला पाहिजे आणि तिने जर जवळ झालेला प्रयत्न केला पाहिजे तर त्याला तरी श्रद्धांजली आपण कॉम्रेड महेंद्र सिंगला श्रद्धांजली वाटत असतो. आणि कॉम्रेड महेंद्र सिंग यांचं कार्य आणि त्यांची आठवण ही आपल्यामध्ये निमीर आहे आपण तोपर्यंत तोपर्यंत लाल सलाम लाल सलाम अमर रहे अमर रहे अमर रहे अमर रहे. अध्यक्ष की अनुमति से मैं पार्टी के सदस्य कॉमरेड नीलोत्पल बसु इसे अनुरोध करता हूँ कि इस सभा को वो संबोधित करें कॉमरेड नीलोत्पल. ये सभा को संचालन करने वाले कॉमरेड देंगे हमारे पार्टी के महासचिव कॉमरेड की तरह बिल्कुल हमारे पार्टी के स्टेट सेक्रेटरी
कॉमरेड आदम मास्टर, कॉमरेड अशोक, उससे लालवी साहब, उससे पार्टी के दो नेतागण हमारे सहयोगी, हमारे दूसरे पार्टी के नेतागण, तो ये हमारे लिए बहुत मुश्किल एक खड़ी है पूरे पार्टी के लिए, महाराष्ट्र के लिए और खास करके मुंबई के लिए। मैं विशेष रूप से सावित्रीबाई को बताना चाहेंगे कि कॉमरेड सिंह पार्टी को बचाव के अलावा किसी भी रूप में नहीं देखा, तो इसीलिए मैं उनको आश्वस्त करना चाहता हूं कि कॉमरेड महेंद्र सिंह के गैर मौजूदगी में पार्टी परिवार वालों के प्रति जो जिम्मेदारी होता है वो पूरी तरह से निभाएं। पिछले 5-6-7 साल खास करके उनके साथ एक नजदीक संबंध कायम हुआ था, अच्छा तो 35 साल हो गया हमारे एक दूसरे को जानने का, लेकिन पिछले 5-7 साल से जैसे इसके पहले कांग्रेस सीताराम आदर थे तो उसी रूप में पार्टी केंद्र की ओर से महाराष्ट्र के साथ जुड़ने का मौका मिला, और जैसा सब बोल रहा है शायद आज पहली बार पूरी तरह से एक महसूस हुआ कि कांग्रेस सिंह ने जैसे ये बोल रहे थे 12-14 बार फोन आ जाता था, तो उसी तरह बार बार कि आपका फ्लाइट क्या है, आप कैसे आओगे, कब जाओगे, तो ये सब वो करते थे। और ये तो एक ऐसा एक रिश्ता, हम तो बोलते हैं विचार के हिसाब से कि कम्युनिस्ट पार्टी एक जैसा है, एक परिवार के लिए है, लेकिन हम हमेशा वो हमारे अभ्यास में तब्दील नहीं कर पाते। लेकिन कॉमरेड सिंह के साथ ये हमें याद है कि वो जो कॉमरेड अशोक बता रहा था कि दिन रात एक करके काम करते थे, रात में कब घर में जाएंगे कोई पता नहीं है, तो मैं उनको हालांकि वो थोड़ा उम्र में मुझसे ज्यादा थे कि कॉमरेड सिंह आप बच गए, भाभी जैसा जीवन साथी आपको मिल गया तो इसलिए आपको घर से नहीं निकालेंगे, तो इस तरह के थे। तो बहुत सारे लोग बहुत कुछ बात किया है, देखिए हमारे सामने बहुत बड़ा चुनौती है, हम सब लोग ये बात को मजबूत करें। एक जो कम्युनिस्ट पार्टी के लोग हैं वो तो ही, बाकी व्यापक जो लोग वो भी ये बात को धीरे धीरे समझने लगे। ये जो संकट से हम गुजर रहे हैं महामारी पिछले देर पौने का 2 साल होने जा रहा, जब एक आमतौर जो इंसानियत पे भरोसा रखे बाकी सब तो छोड़ वो क्या चाहेंगे कि लोग इतना मुश्किल में हैं, इतने लोगों का जाने गए, हम लोगों के पास खड़े हैं। अभी जो आकलन बन रहा है
हमारे मुल्क के कितने लोग मारे गए और जो औपचारिक रूप से कबूल किया गया मृत्यु उसका 10 गुना हो 35-40 लाख के आसपास गिनार हुए और जो लोग देश की यह संकट को उजागर कर रहे थे अब देखेंगे कल पूरा दिन ये दैनिक भास्कर जो समाचार रूप है इनके तमाम सारे दफ्तरों पे छापा लगा है इनकम टैक्स कभी इनकम टैक्स कभी एनआईए कभी ईडी कभी सीबीआई चुन चुन के अपने विरोधियों को और जो हमारे देश में लोकतंत्र के ढांचा को रक्षा करने के लिए संवैधानिक और स्वतंत्र संस्थाएं हैं उनको ध्वस्त करने के लिए लगे हुए हैं जो पिछले 3-4 दिन जो इसराइल खुफिया काम करने के लिए जो स्पाईवेयर का इस्तेमाल हुआ है समझ सकते हैं एक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को अपने कब्जे में लाने के लिए उनके खिलाफ शिकायत करने वाले परिवार के 11 लोगों को पेगासस लगा दी एक पेगासस के इस्तेमाल के लिए तैनाती के लिए 1.5 करोड़ रुपया इकट्ठा होता साधारण महिला जिन्होंने यौन अत्याचार शिकायत 11 लोगों के ऊपर मतलब लगभग 17-18 करोड़ खर्चा कर पूरे 1.5 साल अगर आप देखें लोगों को साथ देना कुछ नहीं 15 करोड़ लोगों को रोजगार चला तो इसीलिए हम बहुत छोटे हैं और इसीलिए हम मानते हैं कि बहुत सारे लोगों को ये लड़ाई क्योंकि छोटा होते हुए भी हम क्या की लाखों के तादाद में देश के मजदूर प्रवासी मजदूर वो मुंबई में काम करने आते महाराष्ट्र में अलग अलग जो औद्योगिक केंद्र हैं वहां पे काम करने आते हमें तो फकर कांग्रेस महेंद्र सिंह के नेतृत्व में कांग्रेस देगे ये कांग्रेस विवेक दूसरे साथी मुंबई के एक भी मसला ऐसा नहीं आया है कि कोई भी प्रदेश के प्रवासी मजदूर मदद का लिए हमें अनुरोध कर रहे हैं और हम कुछ नहीं कर पाए तो ये जो हमारे जैसे पार्टी को अलग करता है और साथ साथ बीजेपी आरएसएस का जो भूमिका है उसको उजागर करता है हमने देखा है इस लड़ाई में कॉमरेड महेंद्र सिंह नेतृत्व करते थे उनके राजनीतिक मुनावली के बारे में बहुत सारे लोग बहुत कुछ बताया मैं बोलूंगा कि पिछले दिनों में हाँ वो तो अपना विचार उसके प्रति उनका प्रतिबद्ध होता था ही लेकिन ये तो राजनीति के जो हम चुनाव में हमारा चुनावी रणनीति क्या क्योंकि हमने ऐसे हमारे सहयोगियों के साथ हमने काम किया चुनाव में जिसके साथ हमारा पुराने दिनों में काम करने का कोई अनुभव नहीं था हम जब चर्चा करके फैसला कर रहे थे सटीक थे जो अशोक बोल रहा था जिस बात फिर चुनाव के बाद जब सरकार को
समर्थन करने का सवाल है। हम कभी जो बुनियादी रूप में जैसे ट्रस्टों को हमारा साथ हम समर्थन देंगे ये सोचा नहीं जा सकता, लेकिन हम लोग हमारी संघर्षों के अनुभव के आधार पे हम ये समझ गया कि आज का स्थिति बिल्कुल नया है। बुनियाद के प्रति प्रतिबद्ध रहना जरूरी है, लेकिन अगर एक कम्युनिस्ट परिवर्तन जो हो रहा है उस परिवर्तन को भागते हुए उसको अगर आत्मसात नहीं कर पाएंगे तो इस स्थिति में उनको सही भूमिका लेना मुश्किल है, और इसी में कॉमरेड महेंद्र सिंह का एक उत्कृष्टता था जो उन्होंने बार बार दिखाया। दूसरी बात है, देखिए कम्युनिस्ट पार्टी का नेतृत्व को कैसा होना चाहिए। हाँ, ये सही बात है कि दूसरे वर्ग के दृष्टिकोण में कोई स्पष्टता का कोई कमी नहीं होना चाहिए, लेकिन पार्टी के अंदर आंदोलन के अंदर अलग अलग सोच विचार है, ये होना स्वाभाविक है। लेकिन अगर कोई साथी उसके अंदर विश्वसनीयता ना हो जिसके चलते हर एक साथी ये विश्वास करेगा कि उनके स्वभाव उनके रवैया नए पूर्ण है, सबको वो बराबर के दृष्टि को देखते हैं, ये कांग्रेस सिंह का एक विशेष खासियत था। इसलिए पार्टी में कोई पेचीदा कोई जटिल मामला आता था उसके ऊपर सामूहिक रूप से गौर करना है, उसके लिए विशेष रूप से जिम्मेदारी देना है हमेशा। हम कहते थे कांग्रेस सिंह है, कांग्रेस सिंह रहने से साथियों के अंदर ये विश्वास पैदा होगा कि वो निष्पक्ष रूप से बैकबोन दृष्टिकोण से बात को देखे। तो इसीलिए मैं आज ज्यादा समय नहीं लूंगा कि कम्युनिस्ट पार्टी में इस किस्म का साथी एक दिन में तैयार नहीं। हमने देखा भी है 50 साल से ज्यादा उनका अनुभव रहा पार्टी के अंदर, लेकिन ये तो शारीरिक अनुभव है। बहुत सारे हमारे साथी हैं, बहुत अच्छे साथी हैं, वो 50 साल को उससे भी ज्यादा समय बिताया है, लेकिन उनका योगदान उस रूप में नहीं होता है, क्योंकि ये जो निचोड़ है मार्क्सवादी दृष्टिकोण का एक लगातार विचार और प्रयोग का जो एक तालमेल वो अपना पाना सबके लिए संभव नहीं होता। ऐसे साथ अगर 50 साल उनका अनुभव है ना होना उसको भरपाई करना बहुत कठिन काम है। तो इसीलिए हम खास करके सिर्फ ये मौखिक रूप से औपचारिक रूप से बोलने के लिए नहीं, बल्कि अगर हम सब लोग ये आज के परिस्थिति के मुताबिक अपना भूमिका निभाने के लिए अगर कोशिश नहीं करते, अपने आप को तैयार नहीं करते, तो ये काम नहीं हो पाएगा। और अगर कांग्रेस सिंह रहते जिस बात से वो सबसे ज्यादा पीड़ा उसका होती, सबसे ज्यादा परेशान जिस बात में उसको होता कि हमें जो काम करना चाहिए वो काम हम नहीं कर पा रहे हैं, वो उनका बर्दाश्त के बाहर था। तो इसीलिए मैं कांग्रेस सिंह को याद करते हुए आप सबसे ये आग्रह करूंगा कि हम सब लोगों को लागना पड़ेगा और बहुत ज्यादा लगन के साथ कि हम कैसे उनका जो अभाव है वो पूरा कर सके, वो होगी सच्ची श्रद्धांजलि। कॉमरेड महेंद्र सिंह अमर रहे, कॉमरेड महेंद्र सिंह लाल सलाम।
यानंतर हिवाळ्याच्या राज्य सचिव डॉक्टर यांनी या सभेला संबोधित करावं अशी मी विनंती करीत आहे. मुंबईच्या सर्व कॉमेंट्सना माझी विनंती आहे की त्यांनी थोडक्यात निश्चित आपले विचार मांडावं असून थोडक्यात ते मांडावं, कारण शेवटी आता समारोपही या सभेचा करायचा आहे आणि तो समारोप पक्षाचे राज्य सचिव कॉमेंट असे आदम करणार कॉमेंट डॉक्टर पी टी शेखर. डेमोक्रेटिक यूथ फेडरेशन ऑफ इंडिया महाराष्ट्र राज्य कमिटी की तरफ से कॉमरेड सिंह हूँ, कॉमरेड महेंद्र सिंह जो हमारे के संस्थापक सचिव थे महाराष्ट्र में, उनको हम आदरा में भी रखते हैं. कॉमरेड सिंह को काफी करीब से जानने वाले लोग आज इस पॉड के अंदर है, कई सालों से उनके साथ काम किया हुआ लोग आज इस पॉड के अंदर है. कॉमरेड सिंह के बारे में सोचते हो एक चीज जो हमेशा हमारे सामने आते हैं वो ये है कि कॉमरेड हमेशा आंदोलन के साथ जुड़े थे, हमेशा कुछ न कुछ आंदोलन के साथ कॉमरेड जुड़े थे. उनका नाम ही क्या कॉमरेड सिंह की याद को कोई आंदोलन से हम अलग नहीं कर सकता. कभी हम देखते हैं कि फंसे की रात के अंदर कोई रेशम की आंदोलन चल रहा है बड़ी बारिश में, वो बारिश के अंदर सैकड़ों औरतों के साथ कॉमरेड सिंह की वो सबसे ज्यादा कार्यालय के सामने बैठे हैं. हम भारत नगर कॉलोनी बांद्रा के अंदर भी कॉमरेड सिंह को देखते हैं, अंधेरी के अंदर आती औरतों की लड़ाई, आती के काम पेरेंट्स की लड़ाई, उसका लड़ाई में कॉमरेड सिंह की चेहरा जो है वो जरूर हम देखे हैं. टीवाईपी की याद जो है कॉमरेड सिंह के साथ हमेशा ताजा रहेगा. कॉमरेड सिंह टीवाईपी संगठन से 1989 में निवृत्त हुए थे, मगर वो टीवाईपी को खुद का बच्चा समझता था महाराष्ट्र में, और हम सबको भी कुछ ऐसे ही वो देखते थे. कॉमरेड हमको ना सिर्फ सिखाते थे, हमको साथ में खड़ा करते थे, आंदोलन कैसे करें ये भी सिखाते थे. कई सारे आंदोलन जो डीवाईएफआई ने इस शहर के अंदर किए हैं उसमें कॉमरेड सिंह हमारे साथ हमेशा कदम से कदम मिलाकर खड़े हैं. एक आंदोलन ये स्कूल के अंदर दूसरे साल में जब डीवाईएफआई सीए और एनआरस के खिलाफ बेरोजगारी के खिलाफ मार्च करके चौथा दिन ये स्कूल के अंदर आए थे, 700 कार्यकर्ताओं को ये स्कूल के अंदर डेढ़ दिन का पुलिस ने चारों तरफ से घेर कर बंद करके रखा था. उस दिन सुबह करीबन 8:30 बजे कॉमरेड सिंह हमारे साथ ये स्कूल के अंदर आए थे. पुलिस जितने बार वो कड़ी डाल रहा था उतने बार कॉमरेड जाके वो कड़ी खोल रहा था. ये जेल जाहिर किया गया उन्हें ये एकदम ऊंची आवाज में पुलिस के सामने पूछते थे. कॉमरेड सिंह बहुत बड़ा नेता था, सीपीआई के सेंट्रल कमेटी केंद्र कमेटी के सदस्य थे, पुलिस के बीच में भी उनका नाम काफी वो सब जानते थे कॉमरेड सिंह को, मगर उसके सैन्य थोड़ा निम्नता था. कॉमरेड सिंह से करने का कोशिश जब पुलिस करते हैं तो वो कोशिश पर उनके सामने नाकामयाब होता था, कुछ भी मैंने उसको वो देते नहीं थे. और एकदम जहां अन्याय है उस अन्याय के साथ वो लड़ाई में कॉमरेड सिंह एकदम अटल थे. ये सब याद हो ताजा है. आखिर में कॉमरेड सिंह को मिला रहा 26 जून को जो आंदोलन के बारे में कॉमरेड अशोक धरने ने आपको बोले थे, और वो लड़ाई जो भी एक लड़ाई थी अगस्त गांधी मैदान के सामने खड़े थे और एक सवाल उनको पूछा क्या तुम्हारा डीवाईपी क्या कर रहा है. ये सवाल हमको हमेशा मुझे लगता है डीवाईपी की हर कार्यकर्ता मुंबई के अंदर है उनके सामने जब कॉमरेड सिंह आते हैं तो कॉमरेड एक सवाल जरूर पूछते होंगे. हमारे मीटिंग के अंदर वो ये बताते हैं जहां हम डीवाईपी छोड़ के गया वहीं पे हम उन लोग डीवाईपी को कैद करके रखेगा या आगे बढ़ेगा भी, ये एक घोषणा भी उनको देते थे. इस तरह हमको डांटकर हमारे साथ में कॉमरेड रहते थे.
कि हम कभी कॉमरेड सिंह को भूल नहीं पाएंगे। एक और एक चीज जो है कॉमरेड सिंह के बारे में काफी नजदीक में मुझे समझ में आया, काफी नजदीक काल में, वो ये हमको कि कॉमरेड सिंह जिस तरीके से कोविड काल के अंदर उनको कोविड आते जाने के बाद कॉमरेड बनर्जी की ख्याल रखा, और वो ख्याल रखते रखते कॉमरेड में कॉमरेड बनर्जी दीवार में रहते हैं, कुछ करीब हम लोग रहते हैं, करीबन दो दिन में तीन बार कॉमरेड हमको फोन करते थे ये पूछने के लिए कॉमरेड बैंक के पास गया मिला अब कैसा है उनको, मतलब इतनी ख्याल जो है ना सिर्फ अन्याय से पीड़ित लोगों के साथ जो लड़ाई में लोग ध्यान को देते थे उसी तरह का ध्यान अपने साथ खड़ा हुआ लोगों को भी वो सीने से लगातार करते थे, ये हमको उस समय समझ में आया। कॉमरेड सिंह को एकदम पूरे क्रांतिकारी अभिवादन करते हुए मेरा बात यहाँ पे खत्म करते हैं। कांग्रेस ने यहाँ पे एक गाना जो है जो सफदरवासी के नाम लिखे हुए थे वो गाने का बोल यहाँ पे बोल दिया है, तो कांग्रेस के साथ देते हैं तो हमको समझाए करना सत्तीस जूनला अगोदर एक मीटिंग
शेतकरी कामगार पक्षाच्या कार्यकारी झाली होती. त्या मीटिंग मध्ये 26 जूनला ऑगस्ट क्रांती मैदानला निदर्शन करायची आणि त्या दिवशी राज्यपाल कोश्यारी यांना भेटून त्या आंदोलनाचं निवेदन द्यायचं, त्या कार्यक्रमाचं निवेदन द्यायचं असा कार्यक्रम ठरला होता. त्या सगळ्या कार्यक्रमाची जबाबदारी माझ्याबरोबर शैलेंद्र कांबळेवर होती. कॉम्रेड महेंद्रसिंग हे त्या दिवशीच्या बैठकीचे अध्यक्ष होते आणि त्यानंतर भगतसिंग कोश्यारी यांच्याकडे जे आपलं डेलिगेशन गेलं त्या डेलिगेशनचेही नेतृत्व त्यांच्याकडेच होते. कॉम्रेड महेंद्रसिंगनी त्या ठिकाणी मांडणी करताना जसं आता याच्या अगोदर कॉम्रेड माटोकरने सांगितलं की त्यांची पद्धत जी होती जे ठरलेलं आहे तीच मांडणी करायची, ती भूमिका मांडायची. त्यांनी गेल्या 7 महिन्यापासून शेतकरी जे आंदोलनात बसले आहेत की 3 कृषी कायदे मागे घेतले पाहिजेत, ती भूमिका ठामपणे मांडली. 44 कामगार कायदे जे आहेत ते खारिज करून चार त्या श्रमसंहिता केल्या, त्या खारिज केल्या पाहिजेत, भूमिका मांडली. आणि त्यानंतर त्यांनी सांगितलं की तुमच्या मोदीच्या राजवटीमध्ये या देशामध्ये अघोषित आणीबाणी निर्माण झालेली आहे आणि त्यांनी धडाधड ही अघोषित आणीबाणी कशी आहे आणि पुन्हा कुणावरती युएपीए तुम्ही लावतात, तुम्ही सीए कसा हे वातावरण निर्माण केलेलं आहे आणि विद्यार्थ्यांना युवकांना कामगारांच्या पुढाऱ्यांना जे जे लोक तुमच्या विरोधामध्ये बोलत आहेत त्या लोकांची कशा तऱ्हेने मुश्किल दाखवून मी चालवलेली आहे अशा प्रकारे मांडणी त्यांनी केली. आणि ती मांडणी करताशनीच भगतसिंग कोश्यारी जे आहेत ते म्हणाले की आज तुम्ही कामगारांच्या आणि शेतकऱ्यांच्या मागण्यासाठी आला असं मी समजत होतो, परंतु तुम्ही आणीबाणीची आपण का करता. आणि महेंद्रसिंगांनी हे बोलल्यानंतर एकंदर भगतसिंग कोश्यारीचा जो मूड आहे तो पूर्ण पालटला होता आणि थोड्या घरामध्ये ते निघून त्यांनी ती मिटिंग जी आहे आपत्ती घेतली आणि ते करून दिला. महेंद्रसिंगांचा हा एकटा अनुभव नाही, आम्हा मुंबईच्या कार्यकर्त्यांना माहिती आहे की महेंद्रसिंगांसाठी एक पोलीस हवालदार असो किंवा पोलीस कमिशनर कार्यकर्त्यावर कुठलाही प्रसंग गुजरला आणि पोलीस स्टेशनला फोन करण्याची गरज पडली आणि कमिशनरला फोन करण्याची गरज पडली तरी सुद्धा महेंद्रसिंग जे आहेत त्यांच्या आवाजामध्ये कुठलाही फरक नसायचा. कमिशनरशी फोन करताना सुद्धा ते त्याच दरडामीच्या स्वरामध्ये त्याच कामस्वरामध्ये बोलायचे आणि कार्यकर्ता जो आहे त्या कार्यकर्त्यांच्या अंगावर 4 फूट मास्क की माझा नेता जो आहे माझा नेता या कमिशनरला घाबरत नाही, कमिशनरला सुद्धा खर्चवायसाठी मागे वळून पाहत नाही. तर अशा तऱ्हेचा एक नेता मुंबईमध्ये जो होता जो कार्यकर्त्यांशी बोलताना मात्र फार कडक बोलायचा, परंतु माझा अनुभव आहे आमच्या सगळ्या लोकांचा अनुभव असेल विद्यार्थी संघटनेमध्ये आम्ही काम करणाऱ्या लोकांचा सगळ्यांचा अनुभव आहे की प्रसंगी दरडावणारा दम देत असं वाटणारा हा कार्य कामगार नेता जो आहे तो प्रसंगी इतक्या कंठ्यापणे आपल्या मागे उभा राहायचा त्याचं वाटायचं की बाबा आपला कोणतरी आधार आहे. आज आपण पाहतो की मुंबई शहरामध्ये डाव्या कार्यकर्त्यांना जो एक पडीदार आधार वाटायचा, जो भक्कम आधार वाटायचा, ज्याच्यासमोर भीती नावाचा शब्द नव्हता असा पहारा धारणारा होता माणूस होता तो आज अडाच्या पडद्यामध्ये गेला. फार मोठी हानी झालेली आहे आणि ती हानी अशा काळामध्ये झालेली आहे की ज्या काळामध्ये आज त्यांच्यासारख्या नेतृत्वाची त्यांच्यासारख्या नेत्याची आणि खरं म्हणायला गेलं तर त्यांच्यासारख्या माणसाची आवश्यकता आज होती, परंतु त्या नाही. आजच्या दिवशीपर्यंत म्हणजे 3 तारखेपर्यंत बैठकीमध्ये राहणं रात्री उशिरा घरी येणं आणि पहाटे निघून जाणं
म्हणजे रणांगणामध्ये जे एका शहीदाला मरण येतं तशा कलेचं वरण जे आहे खूप महत्वपूर्ण आलेलं आहे. शेवटच्या क्षणापर्यंत आणि शेवटच्या श्वासापर्यंत पक्षासाठी मैदानामध्ये काम करणं, चळवळीसाठी काम करणं हे काम आमरे महेंद्रसिंगाने केलेलं आहे. आणि आज हे सगळं इथे बोलताना मला वाटतं आपल्या मुंबईमधल्या अनेक कार्यकर्त्यांना आपल्या घरचा माणूस घेता, आपला आधार घरता अशा तऱ्हेची भावना आहे. परंतु आज या ठिकाणी या श्रद्धांजली सभेमध्ये बोलत असताना या ठिकाणी एक डाव्या चळवळीची शिस्त म्हणून, डाव्या चळवळीची परंपरा म्हणून आपण गेलेला जो कार्यकर्ता आहे, गेलेला जो नेता आहे त्याच्याबद्दल आपली भावना व्यक्त करतोच. परंतु त्याने जे स्वप्न आपल्या उगाशी बघायलं ते स्वप्न सत्यामध्ये नेण्यासाठी ज्या तऱ्हेनं ते कार्यरत होते, ज्या चळवळीने ते या चळवळीकडे आपलं सर्वस्व झुकून होते, त्याच पद्धतीनं आणि त्याच रीतीनं आपण सुद्धा पुढील काळामध्ये प्रयत्न पाहिलं पाहिजे, कार्यरत पाहिलं पाहिजे अशी प्रतिज्ञा करतात. ही जगा खऱ्या आपल्याला श्रद्धांजली करेल. मी कॉम्रेड महेंद्रसिंगांना तुम्ही जो चळवळीचा मार्ग निवडला, जे ध्येय आणि जे स्वप्न तुम्ही पाहिलं त्या स्वप्नाच्या प्रती आम्ही कायमपणे चालत राहू, प्रामाणिकपणे चालत राहू, निरंतर चालत राहू, निर्भयपणे चालत राहू असा विश्वास त्यांना देतो. माझी दोन शब्द या ठिकाणी संपवतो. कॉम्रेड महेंद्रसिंग को लाल सलाम, कॉम्रेड महेंद्रसिंग को लाल सलाम, कॉम्रेड महेंद्रसिंग अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे, कॉम्रेड महेंद्रसिंग अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे. त्यानंतर अत्यंत संघर्ष समितीचे नंतर कॉमरेड शैलेंद्र कांबळे यांनी या सभेत विचार मांडला. मेरा सभी अभी साथियों से अनुरोध, सभी साथियों से अनुरोध है कि 3 या 4 मिनट में अपने आदरांजलि के विचार को सभा में रखें. अच्छा सभी के अध्यक्ष सेक्रेटरी यादव, पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी कॉम्रेड तुकाराम निरोधन करतो, पक्षाच्या केंद्रीय कमिटीचे सदस्य कॉम्रेड अशोक सगळे, कॉम्रेड सगळे सगळे आणि मंचकावर उपस्थित सर्व संघटनांचे नेते बंधुवारे कॉम्रेड कॉम्रेड. त्याच्यानंतर जेव्हा महाराष्ट्रामध्ये आम्ही फिरत असतो
ये सर्व महाराष्ट्र मध्ये मला ओळखतील असा काही भाग नव्हता, परंतु जिथे जिथे गरज वाटेल तिथे तिथे काँग्रेस सिंगना अधिकार वाढीने सांगण्याचं धाडस आमच्यामध्ये होतं आणि ते ऐकतही होत. आणि मग त्या जिल्ह्यामध्ये जायचं, त्या जिल्ह्यामध्ये जाऊन तिथे जिल्ह्यातल्या डीवायफायच्या संघटनेला आकार द्यायचं, याच मोठ योगदान कॉमेंट सिंगचं होतं. आणि म्हणून बऱ्याचशा जिल्ह्यांमध्ये संघटनेच्या वाढीच्या दृष्टिकोनातून सातत्याने ते आमच्या पाठीशी आता की तुम्ही किती फिरता, किती जाता, किती काम तिथल्या कॉम्रेडला ऍक्टिव्ह करता. डीवायफायचं ज्या बाबतीमध्ये तुम्हाला मी सांगतो की डीवायफाय हे त्यांचं जीव की प्राण होते, म्हणजे तरुण तळमळीत आले पाहिजे, तरुण उभे राहिले पाहिजे, तरुणच त्या देशाचं चित्र बदलत करू शकतात. ही ठाम त्यांच्या मनामध्ये पक्की गुंगाट होती आणि म्हणून ते तरुणांना उभे करण्यामध्ये, तरुणांना डेव्हलप करण्यामध्ये त्यांचा एक फार मोलाचा वाटा होता. आणि म्हणून जेव्हा मी डीवायफाय म्हणून निवृत्त झालो त्याच्यानंतर पक्षाच्या केंद्रीय कमिटीच्या वतीने हे उपेक्षित घटकातले दलित शोषित समाजातली जी एकंदर उणीव आहे ती कशी आपण भरून काढता येईल त्याच्यासाठी पक्षाच्या नेतृत्वाखाली एकंदरीतांचे प्रश्न जे आज आहेत आपल्यासमोर त्याला कशा पद्धतीने आपण पक्षाने घेतलं पाहिजे यासाठी पक्षाने सुरू केलेली जी काय चळवळ होती त्याच्या नंतर रूपांतर दलित शोषण मुक्ती मंच नावाचा हा मंच देशपातळीवर झाला आणि त्याचबरोबर विविध राज्यांमध्ये आपापल्या जन मंच असे वगैरे आले त्याच्यामध्ये जातीयांचं संघर्ष समिती देखील आम्ही महाराष्ट्रामध्ये उभी केली. आणि म्हणून गेल्या 2014 पासून जातीय अंत संघर्ष समिती महाराष्ट्रामध्ये वाढली पाहिजे, ही पुढे गेली पाहिजे आणि एकंदर जाती निर्मूलनाचं काम आणि त्या उपेक्षित घटकातल्या लोकांना त्यांच्यावर ज्या पद्धतीने होणारा अन्याय अत्याचार आहे त्याला कसं आपण उत्तर दिलं पाहिजे, त्यांच्यावर होणारे अत्याचार कसे थांबवले पाहिजे याच्यासाठी कॉम्रेड सिंगचा नेहमी आम्हाला मार्गदर्शन आहे. आणि म्हणून जातीय अंत संघर्ष समितीची जर राज्याची सभा असेल तर आवर्जून कॉम्रेड सिंगच्या सभेला उपस्थित असायचे आणि प्रश्न समजून घेण्याचं काम करायचं, त्यावर त्यांचं एकदम योग्य उत्तर असायचं की आपल्याला हे करायचं. आणि म्हणून मला आठवतंय की मी आणि महेंद्र सिंग नागपूरला गेलो होतो, नागपूरला डीवायफायची व्यवस्थित जुळवणी करण्यासाठी, कारण नागपूर डीवायफायचं एक मोठं सेंटर होतं तर तिथे पुन्हा डीवायफाय जोमाने उभी राहिली पाहिजे त्यासाठी गेलो असता येत असताना मला सुबोधचा फोन आला की तुम्ही नागपूरला गेले होते आणि खैर गांधी नावाचे तिथे घटना घडली तुम्हाला माहिती पडलं का तिथे काय तुम्हाला कॉम्रेडने काय सांगितलं. माझ्या हातामध्ये लोकसत्ता होता आणि तो लोकसत्ता मी सगळा वाचून काढला आणि खैर गांधीमध्ये जी घटना घडली होती त्याच्या बाबतीमध्ये मी कॉम्रेड सिंगला तो लोकसत्तेचा पेपर दिला आणि कॉम्रेड सिंगने तो वाचून काढला. मी ताबडतोबीने त्यांना बोलतो की कॉम्रेड आपण नागपूरच्या कॉम्रेडला फोन करा आणि ताबडतोबीने हा जो खैर गांधींचा जे काय प्रकार घडलेला आहे अत्याचाराचा याच्यावर आपलं इंटरव्हेन्शन झालं पाहिजे, त्याच्यामध्ये आपला हे झालं पाहिजे ताबडतोबीने. कॉम्रेड सिंगने तसाच लगेच फोन म्हणजे इतकी तत्परता सामाजिक प्रश्नावर आज उपेक्षित समाजातला घटक आहे हा मुख्य डाव्या चळवळीच्या धारेत कसा आला पाहिजे आणि त्याच्यासाठी कॉम्रेड फार विचार करत असत. आणि म्हणून कॉम्रेड सिंगच्या सानिध्यामध्ये गेली 35 वर्ष गेलेली आहे आणि ते गेल्यामध्ये जसं सर्व नेत्यांनी या ठिकाणी मांडणी केली की मुंबईची पार्टी आणि महाराष्ट्राची पार्टी विशेष करून मुंबईमध्ये म्हणजे फार मोठी पोकळी निर्माण झालेली असं वाटतं. ज्या दिवशी कॉम्रेड सिंगची बातमी कळली त्यावेळी म्हणजे आपण काय आता
आपका अपन काही नहीं हो, कॉम्रेड सिंगच एक में होते मुंबई का पार्टी का कणा तो आता गेलेला आहे, पण नाही त्यानंतर पार्टीच्या वतीने आणि आमच्या सारख्या कार्यकर्त्यांचा वाटलं काय येणाऱ्या दिवसामध्ये कॉम्रेड सिंगने जे काम आपल्या समोर ठेवून गेलेले आहे तो झेंडा तो लाल झेंडा आपल्याला पुढे म्हणून जावा लागतो. मला आठवतं तेव्हापासून पूर्ण मुंबई आणि महाराष्ट्रामध्ये एकमेव असे कॉम्रेड महेंद्र सिंग आहे की त्यांच्या आठवणीला उजाळा दिला. असे कॉम्रेड गेल्यामुळे खरंच हा झाला आपल्या समोर प्रश्न चिन्ह आहे, परंतु त्याच्यातून मार्ग काढायचा नुसार आपली आणि मध्ये नाटक म्हटलं की लाल झेंडा एक तर आगे बढते जाएंगे तुम नहीं रहे इसका कष्ट नहीं फिर भी लड़ते जाएंगे. इंकलाब जिंदाबाद, कॉम्रेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम, इंकलाब जिंदाबाद, कॉम्रेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम. आमच्या सभेचे अध्यक्ष
कॉमरेड राजू कुमार अध्यक्ष, कक्षा से महासचिव कॉमरेड सितारा बैठी, कक्षा के पॉलिट ब्यूरो सदस्य निरोकर बसु, केंद्रीय कमेटी मेंबर कॉमरेड डॉक्टर अशोक हुए, केंद्रीय कमेटी मेंबर कॉमरेड मरियम हुए, कॉमरेड सोनिया भी कॉमरेड के हुसैन जगारी आणि सावित्री हुए। खरंतर आजची ही सभा महेंद्र सिंहांना ज्यावेळेस आपण आदरांजली म्हणून पाहतो, उस समय में जब हम ऐसे काम में काम करते थे तो एक बात कॉमरेड महेंद्र सिंह ने हमसे कही थी कि हर एक जन संगठन की जो वहां की फ्रैक्शन रहती है, कॉमरेड उस फ्रैक्शन की जरूरत क्यों इम्पोर्टेंट है जन संगठन के लिए और पार्टी के लिए। उस समय हम लोग स्टूडेंट की अवस्था में थे तो उस फ्रैक्शन का महत्व आज समझ में आता है कि जब कॉमरेड महेंद्र सिंह ने कहा था कि हम लोग पार्टी की ओर देखते हैं काम करने के लिए, तो ये जन संगठन एक छन्नी है जिससे इस जन संगठन की छन्नी से हर एक कॉमरेड उभर कर आता है और पार्टी की जो सही पैमाने की लीडरशिप है वो आगे लेके जाता है। इसलिए उस छन्नी को ज्यादा मजबूत करने की जरूरत है। वही बात मैं आज आपके सामने इसलिए दोहराना चाहती हूँ कि आज के समय में जो स्थिति है उस छन्नी को मजबूत करना जरूरी है और उस छन्नी को मजबूत करते हुए कॉमरेड महेंद्र सिंह भी हम लोग कहते हैं वो खुद एक यूनिवर्सिटी थे और ऐसी यूनिवर्सिटी थे जिसने सिर्फ फिलोसॉफी पढ़ाई नहीं तो खुद के जीवन में प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल फिलोसॉफी किस तरीके से इम्प्लीमेंट होती है वो बात हमें महेंद्र सिंह ने सिखाई है। और वही स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया केंद्रीय कमेटी की ओर से और महाराष्ट्र राज्य कमेटी की ओर से यही बातें हमें ध्यान में लेते हुए आगे चलते हुए हम लोग हर विद्यार्थी की ओर से कॉमरेड महेंद्र सिंह को श्रद्धांजलि और लाल सलाम पेश करते हैं। कॉमरेड महेंद्र सिंह अमर रहे, शहीदों के अरमानों को लाठी गोली खाएंगे। कॉमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम। कॉमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम। कॉमरेड महेंद्र सिंह के तो काफी करीब रहे हैं, ऐसे हमारे पार्टी के मुंबई कमेटी के सदस्य और सीआईटी के मुंबई के अध्यक्ष कॉमरेड के नारायण हैं, इससे मैं गुजारिश करता हूं कि वो अपनी बात रखें। आज का मीटिंग का आचरण सर्वदा अध्यक्ष कॉमरेड आर्म मास्टर पार्टी सदस्य कॉमरेड सितारा बेचुरी है, बड़े बुरो मेंबर एमएलपी बासु और वरिष्ठ अलग अलग पार्टी का वरिष्ठ नेतागण और साथियों, 30 साल कॉमरेड का साथ में चलते रहना, हंस हंस के चलते रहना, कॉमरेड जो जो जिम्मेदारी दिया अलग अलग संगठन अलग अलग जन संगठन का जिम्मेदारी हमारा साथ में भी देते रहा। कॉमरेड भी 12 बजे तक काम करते हैं, हम भी 12 बजे तक काम करते हैं, फिर कॉमरेड को पूछेगा कॉमरेड कभी घर पे कभी जाएगा, नहीं थोड़ा आधा घंटा और टाइम है, 11 बजे 12 बजे तो पहले ऑफिस कभी छोड़ेगा नहीं। हम लोग अभी जैसे कॉमरेड जाएगा तो सोने के एक दिन में भी 30 साल में मेरे जीवन में कभी एक दिन में कॉमरेड और बेंच में सोया कभी नहीं देखा। अभी ये कोविड फर्स्ट एंड सेकंड ईयर कोविड आने के बाद 2 इंजेक्शन लेने के बाद में कभी कभी काम करने के टाइम में 2-2 घंटा काम करेगा तो बैठे बैठे कुर्सी में बैठे सोते हैं, वो टाइम में हम लोग कुछ इमरजेंसी काम भी होगा तो जाते नहीं, कॉमरेड आधा घंटा सोने फिर बाद में उसके बोले तुम तो बुलाए क्यों नहीं हमको, हम बोले ठीक है कॉमरेड सोया था इसीलिए नहीं बुला रहे। 50 साल में लगातार चलता रहा कॉमरेड, लगातार वो झंडा उठाते रहा। अभी देखो एक फुल टाइम कॉमरेड है, एक पूर्ण वेव कार्यकर्ता कॉमरेड है, वो कॉमरेड को 5,000 रुपया महीने में पार्टी से मानदंड देते, 5,000 रुपया वो पार्टी को कैसे उस अंदर से घर चलाते हैं हमको तो कभी कभी दुख हो जाते हैं। कॉमरेड ज्यादा तो ज्यादा ट्रेन में यात्रा करेगा, बस में यात्रा करेगा, अगर वो नहीं है तो फिर काली रिक्शा पकड़ेगा। आज तक बांडुप में आने का टाइम में कभी गाली नहीं मंगाएगा, 3 तारीख को मीटिंग का अध्यक्ष था, मैं सीएडी का पदाधिकारी का मीटिंग था, उसके बाद में जब इन्हें पूरा
मुंबई कमेटी का मीटिंग था, ये 3:30 बजे चालू हो गया, 8:15 बजे खत्म हो गया। कॉर्पोरेट बहुत खुश था। बाद में जाने के टाइम में कॉर्पोरेट मेंबर को बोला, आपको गाड़ी थोड़ा दे दो ना, हम लोग तो जाना है। कॉर्पोरेट सही था, मोहन भी था, कॉर्पोरेट महेंद्र सिंह भी था। कॉर्पोरेट मेंबर व्यक्ति ड्राइवर को पहले ही बाहर पूछ रहे, वो जल्दी गाड़ी मंगा के कॉर्पोरेट को मामला नहीं नहीं नारायण कॉमरेड सैयद अहमद को ज्यादा तकलीफ है, मैं इधर ही जाते जाते रस्ते में उतर के बोला मैं रिक्शा पकड़ के जाएगा, कॉमरेड को घर पे छोड़ना। तो सुबह सुबह से 8:30 बजे जो हमको यकीन नहीं आ रहा है, कॉमरेड रात भर दिन रात भर अपना साथ रहने वाला वो कॉमरेड कैसे है। 25 साल में कॉमरेड का महाराष्ट्र का खजीदार था, एक दिन भी एक होटल लेने की जरूरत नहीं। वो कॉमरेड हरकिशन सिंह सोजी तो ने दो, कॉमरेड सितारा एचीवी होने दो, कॉमरेड निलोद पे बासु होने दो। हमारा एक कॉमरेड का डॉक्टर डी अपना कालरा का घर पे, डॉक्टर कालरा का घर पे रहने का नाश्ता मिला के लेने का काम है। मैं तो उसमें नमक रहेगा नहीं रहेगा कॉमरेड को कोई तकलीफ नहीं है। जाके एयरपोर्ट पे छोड़ना, 25 साल में पार्टी को एक रुपया भी खर्चा नहीं है, एक एक रुपया पार्टी को बचाता रहा कॉमरेड। तो ऐसा एक कॉमरेड अगर को भी सिखाता रहते हैं, एक दिन का भी कुछ आगे पीछे हो तो भविष्य आज का आज दिखने का है, किधर से कहां से किधर गया सब उसका दृश्य मेंशन होना चाहिए। वो 10 रुपये का भविष्य रहने दो, 5 रुपये का भविष्य रहने दो, वो भविष्य भविष्य का लाइफ में होना चाहिए। ऐसा वो कॉमरेड है। मुंबई ऐसा शहर होता था 10-10 हजार बच्चों को जो तालीम के लिए हमारा कॉमरेड सुधीर पारे का हमारा सलाहकार था, कोई भी मुद्दा होने दो 5 दिन का अंदर कॉमरेड का सामने बैठ गए तो चुप चुप उसका जवाब तो हमको हमारे सामने मिलेगा। काम को आगे रास्ता में ओएनजीसी का मोर्चा था, गए तारीख को 9 तारीख को बहुत बारिश था। कॉमरेड बोला कॉमरेड नारायण अभी कैसे हम आएगा, इधर पानी भरा इधर पानी भरा, पहली बार बोल रहे मैं अपने कॉमरेड बहुत पानी भरा है इधर भी आप मत आ जाओ, कार्यक्रम नहीं है क्या, कार्यक्रम कैसे नहीं है, ओएनजीसी को बोले मोर्चा रहेगा तो रहेगा आप चिंता मत करो। कॉमरेड का बिना उपस्थिति के अंदर से भी जबरदस्ती मोर्चा करके ओडीसी की बोला आपको अंदर आए, मैं तो इधर भी डालो कार्यक्रम भी करूंगा। अभी 20 तारीख को भी हम लोग 3 तारीख को डिसाइड किया था, अफकोर्स कंपनी का सामने मोर्चा है तो मोर्चा क्या, तो हमको एक जज्बा दिया, एक डायरेक्शन दिया, एक समझ दिया, एक सोच दिया, काम करने का कैसे काम करने का, कैसे आम जनता तक जागरूक करके काम करने का। 26-27 तारीख को हमारा बॉम्बे कमेटी का मीटिंग होने में टाइम में कोटेड आर्मी की सोनियों को बुला करके बोला नहीं घर काम के लिए ऑफिस में बैठ के लिए बस्तियों में बदियों में बस्तियों में जाके लोग इधर आ क्या करते, कोविड का टाइम है इधर नहीं आ सकते, लोगों के पास पैसा नहीं है, वो घर काम करो तो बस्ती में जाके मेंबरशिप कराओ, उसका संगठन का मीटिंग लगातार चलो, हमको लास्ट में भी समझा के गया इस तरह से काम करना है। कोई उसके अंदर एक्सक्यूज नहीं है, कोई भी उन्हें एक्सक्यूज नहीं है, जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन में करने के लिए कॉमरेड उस डायरेक्शन में कॉमरेड काम करते हैं। ऐसा कॉमरेड आज हमारे सामने आज का वक्त है, जरूरत है आप कॉमरेड महेंद्र सिंह का, ऐसा लोगों को जरूरत है ये जातिवादी ताकत का टक्कर लेने के टाइम है। ऐसा एक अनुभव साथी आज हमारा साथ में चले गया, फिर भी हमको आगे बढ़ना है कॉमरेड, उसमें कोई शंका नहीं है। जो कॉमरेड का असली श्रद्धांजलि यही रहेगा, कॉमरेड जो हमको जो दिखाया हुआ जो रास्ता है वो रास्ते में लाल झंडा लेकर ये तब तक ये पूंजी पर ये व्यवस्था है, ये जातिवादी व्यवस्था के खिलाफ में लगातार संघर्ष करेगा, ये कॉमरेड का आखिरी जो आदरांजलि है ये कहना है कॉमरेड कॉमरेड महेंद्र सिंह को, कॉमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम, कॉमरेड महेंद्र सिंह को लाल सलाम, कॉमरेड महेंद्र सिंह एक फैक्ट्री जिसका नाम ऑटो विप्रो है, वहां के मजदूरों के यूनियन के कामकाज को संभालते थे। इस फैक्ट्री के मजदूरों के लिए 43 साल तक उन्होंने व्यवस्थापन के साथ जद्दोजहद करते हुए करीब करीब 13 जो है वो उनके साथ समझौते किए, यानी पगार बढ़ाने के और एग्रीमेंट्स हुए, और ये ऑटोमेटो के मजदूरों का उनके साथ बहुत ही ज्यादा लगाव था। उन्होंने कहा कि हम कुछ हमारे इख्तियार के दृष्टि से हमारा जो वेतन है
कुछ जमा करके सावित्री भाभी को देना चाहते हैं, तो हमें चिंता नाम ईश्वर के हाथ से अगर वो उनको दिया जाए तो हम बहुत खुश होंगे। तो ठीक है, हमने उस बात को माना है। कमेंट ऑटो विंडो के कमेंट कमल रावत अपने कमेंट्स आप आइए, कमेंट सीताराम ईश्वर के हाथ से वो जो जनादेश है हम सावित्री भाभी को दे सकते हैं। कमल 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 आप किस तरफ आ जाओ। अमर महेंद्र सिंह को लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम। अमर महेंद्र सिंह को लाल सलाम, लाल सलाम, लाल सलाम। अमर महेंद्र सिंह अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। महेंद्र सिंह अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। जुबे के नेता कॉमरेड महेंद्र सिंह अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। वाक स्वात लेनिन वाक जिंदाबाद, जिंदाबाद। देखिए ये जो मुझे कंप्लेंट दिया है ये मैं अपनी तरफ से पार्टी को देंगी। तो जैसे जिस तरीके की जिंदगी और जिस तरीके की कमेंट हमें महेंद्र सिंह की है, जो भी ये डोनेशन उनको जो दिया गया 1,25,490 रुपए इन्होंने वापस पार्टी को इन्होंने डोनेट कर दिया। पार्टी अमर रहे, अमर रहे, जिंदाबाद, जिंदाबाद। कमेंट्स आता या सभेचा समारोह पक्षाचे राज्य सचिव केंद्रीय कमिटी सभासद कमल दासे आराम करते कमल दासे पक्षा दफ्तर
कम्युनिस्ट पार्टी का कार्यकर्ता वास्तव में चाहते मानता जस महेंद्र सिंह 1978 मध्ये कॉम्रेड आयडिया त्यांना भेटण्याकरता प्रचंड गर्दी होती त्या खासदार होते काही प्रश्न घेऊन आले होते त्यावेळेला आयडिया त्यांनी महेंद्र सिंह माझ्याकडे पाठवलं आणि घरामध्ये सन्मान आणि तसं करत त्यावेळेपासून महेंद्र सिंह टीव्हीचा प्रश्न असेल नाशिकचा प्रश्न असेल औरंगाबादचा प्रश्न असेल कोल्हापूरचा प्रश्न असेल महाराष्ट्रातल्या प्रत्येक जिल्ह्यामध्ये जाऊन त्याने अशा पद्धतीनं काम केलं पक्षाला कालपासून कस बांधाव पक्षाची शिस्त म्हणजे काय आणि पक्षामध्ये मार्क्सवाद दलितवाद अधिकार केलेला माणूस कशा पद्धतीनं राहतो महेंद्र सिंह संपूर्ण महाराष्ट्रात आपल्या पक्षाचा पूर्ण पैसा त्यांच्या पण एकदाही त्यांनी मला आणि अशोक चवळीला विचारल्याशिवाय एक रुपये खर्च आपल्या हातात पैसे आहे आणि त्याने सांगायचं हे एक एक रुपया जमा करून पक्षाकडे आलेले पैसे आहेत आणि पक्ष वाढी करता हा पैसा अनेकदा ते निर्भीडपणे आमच्या स्टेट कमिटीमध्ये सेक्रेटरी पद निर्भीड कोणीही छुपू द्या त्यांची एकच अपेक्षा ती अपेक्षा होती 1949 साली डॉक्टर कुर्डेने वर्धेमधून जनशक्तीचा अवकाश आहे त्या कायदेशीर अडचणीमध्ये सापडलेलं आहे की ऑफिस ते कार्यालय एकदा तरी एकदा जास्त मार्ग कारण म्हणून आले एकदा माझा पाठपुरा केवळ माझा पाठपुरा कशाला काँग्रेस महाराष्ट्र सीतारामने जो बार बार रखा जनशक्ति के बारे में जो कायदेशीर अर्जुन है आपके अधिकारों को बुलाओ एक क्रांतिकारक पार्टी का एक कार्यालय है दुर्भाग्य से बोलता हूं मैं तीसरा आना रहता हूं आप इसमें जाकर रिक्वेस्ट करा एक लक्ष्य का मध्य दिखा है करके कांग्रेस ने आप पैसे वो कही है एक क्रांतिकारक पार्टी का ऑफिस हमारे पार्टी के महासचिव उस वक्त वो एमपी थे राज्यसभा के नेता थे उन्होंने बोला है कि बाबा ये करो एक बार नहीं दोनों बार तेरा बोल के बाद है
और एक ऐसा देश में तानाशाह बैठा है चौरासी साल का मुद्रा उसको प्लास्टिक का ग्लास हाथ में पकड़ना नामुमकिन था। हाईकोर्ट भी कुछ किया बंदूक से गोली चला सकता है। हमारा हैदराबाद का बरबरा हुआ लेकिन बंद का मुद्दा अरे तुम्हारे खिलाफ कैसा जिंदा रहेगा थोड़ा इसका सोचो।
मिस्टर महेंद्र सिंह, और मुझे पता ही नहीं जब तक अशोक डोगरे का फोन आया 8:30 मेरे घर में मेरा डॉक्टर रहते थे। होने के बाद पुलिस को तुम्हारा इतना बड़ा लेकर गया है तो आंदोलन में भाग नहीं लेते तब वो लोग हम हाथ से छोड़ दिए। हमने बोले महेंद्र सिंह ने मुझे महेंद्र सिंह ने बोला है मरने का वक्त आ गया क्योंकि लाल झंडे के साथ रहो, ये हमारी महेंद्र सिंह के साथियों महाराष्ट्र का बहुत बड़ा उत्साह है। मैं जा जाओ बोले तो वहां जाता था ये तो और वहां की जो संगठनात्मक सभा होती है तो सेक्रेटरी के साथ बिल्ला नामुक के अंदर नतीजा देखो आजकल 100 रुपए छोड़ने की कोई तैयार नहीं होता। जैसा संवाद आपके अच्छे सुन के आज एक सेकंड है ये हमारी पार्टी है, एक राज्य का देश को हम हंडोलदार जमींदार से हम आजाद आजादी ही हमारी जिंदगी है और इस जिंदगी के वास्ते हमारा महेंद्र सिंह लड़ता रहा है। सभी को मैं विनती करता हूं कि उनका धैर्य अपने संघर्ष से पूर्ण विचार का है। सभी हमारे कॉम्रेड को विनती करता हूं 2 मिनट ठहर बता देते दोस्ती के साथ 2 मिनट सभी हमारे कॉम्रेड सभी लीडर सभी हमारे मजदूर वर्ग के जो उमान दे रहे कर रहे दो